रिश्तों को मजबूत बनाने बातों बातों में समझाने किरणों किरणों पाओ धरती आसमां से नीचे उतरी एक नई सुबह الرحمن الرحیم السلام علیکم صبح بخیر اور خوش آمدید ایک نئی صبح میں اسی دعا اور امید کے ساتھ آپ جہاں کہیں ہیں زندگی مزے سکون اور خیریت کے ساتھ گزر رہی ہو بھائی جب کوئی خاتون دوسری خاتون کو دیکھتی ہے لڑکی کسی لڑکی کو دیکھتی ہے تو کیا دیکھتی ہے کیا چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں ہم لوگ کیا اس کا سٹائل ہاں اس کے کپڑے ویری گڈ کہ اس نے کیا پہنا ہوا ہے نا اور کیسے دیکھتے ہیں ہم سر سے پاؤں تک دیکھتے ہیں میچنگ ہے فٹنگ کیسی ہے ڈیزائن کیسا ہے کہاں سے لیا ہے کتنے کا ہوگا ہے نا اچھا اس کے علاوہ دوسری چیز کیا ہوتی ہے جس پہ ہم غور کرتے ہیں ہاں ایٹیٹیوڈ اچھا چلے جی آپ ایٹیٹیوڈ جلدی سے دیکھ لیتی ہیں فوراً ایک نظر میں کیسے پتہ چلتا ہے کہ ایٹیٹیوڈ کیا ہے کیسا ہے اس کے چہرے سے نظر آ جاتا ہے کہ وہ بندہ کیسے مزاج کا ہے سڑیل ہے ہنسمکھ ہے اچھے دل کی مالک ہے یا پھر خامخواہ ہی اپنے آپ کو کچھ سمجھنے والے لوگوں میں سے نخری لی ہے نا چلیں جی دوسرا ہو گیا ایٹیٹیوڈ اور کیا دیکھتے ہیں سٹائل سٹائل تو بہت بڑا لفظ ہے یار اس میں تو سارا کچھ آتا ہے کیا کیا ہوتا ہے سٹائل میں سٹائل میں اس کے بال کیسے بنے ہیں اس نے کیسے کپڑے پہنے ہیں کیسے چل رہی ہے وہ ویری گڈ یار یہ تو مجھے لڑکا لگ رہا ہے کوئی کیسے چل رہی ہے بات کرنے کا طریقہ ویری گڈ سو کوئی ایک اور کوئی ایڈ کرنا چاہے گا کچھ ان میں رہ گیا ہو جو آپ لوگ ایک عورت ایک لڑکی جب ایک لڑکی کو دیکھتی ہے تو دیکھتی ہے آپ کیا دیکھتی ہیں ویسے میک اپ ہاں ویری گڈ میک اپ بھی دیکھتے ہیں ہم کہ اس نے کون سا کلر لگایا ہے کس طرح کا میک اپ کیا ہے اور یہ سب چیزیں بہت اہم ہوتی ہیں اس لیے کہ اگر کوئی سمجھے یا نہ سمجھے ایک عورت دوسری عورت کو دیکھ کر بہت انسپریشن لے رہی ہوتی ہے اسے دیکھ کر اسے حوصلہ بھی مل رہا ہوتا ہے فیشن سینس بھی مل رہی ہوتی ہے اسے دیکھ کر اسے انرجی بھی مل رہی ہوتی ہے وہ یہ سمجھ سکتی ہے کہ یار اگر اس نے اتنا اچھا سٹائل پہنا ہوا ہے اور اگر اس نے اتنی اچھی طرح سے خود کو مینٹین کیا ہوا ہے تو مجھے بھی کرنا ہے میں کیوں نہیں کر سکتی یہ ایک کانسیپٹ جو ہے نا اسے حسد نہیں کہیں گے یہ ایک ہیلدی جسے کہنا چاہیے کمپٹیشن ہے مسابقت کا ایک جذبہ ہے ایک رویہ ہے آج اگر اب یہ تو ہم نے پوچھ لینا اب کون سی ایسے کچھ لوگ ہیں جن کو آپ فالو کرتے ہیں انسٹاگرام فالوور کون کون ہے صحیح کون کس کس کو فالو کرتا ہے انسٹاگرام پہ منال اربا اوکے اور ایمن اوکے اور جلدی جلدی ہاں ہاں عمران ہاشمی عمران ہیلو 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 اچھا خود انہوں نے کور کیا ہوا ہے اتنا زیادہ پورا اور انہوں نے فالو جو ہے وہ عمران ہاشمی کو کیا ہوا ہے کیا بات ہے بھائی لیکن دیٹس گڈ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری اپیئرنسز جو ہیں ضروری نہیں ہے کہ وہ ہمیں پورا ایکسپریس کریں بعض اوقات ہم کسی شخص کو دیکھ کر جو اندازے لگا رہے ہوتے ہیں وہ اندازے نہیں 100% صحیح ہوتے اگر ہم کسی کو دیکھ کے سمجھیں کہ اس کے اندر زندگی کے آثار ہی نہیں ہونے چاہیے کوئی بھی کوئی چیز پسند کر سکتا ہے اس کا حق ہے اگر اسے کوئی چیز اچھی لگتی ہے تو اس کو فالو کریں آج کی جو میری پرسنالٹی مہمان ہے وہ ایک ایسی ہی شخصیت ہے یعنی اگر میں کہوں نا کہ امیزنگ جب وہ ٹائم ہوتا ہے جب آپ بالکل ینگ اور ایک جسے کہنا چاہیے سلم اسمارٹ تب انہوں نے وہ دور گزارا کہ جب وہ بھرپور ایک عورت کے روپ میں جہاں کہتی تھی کہ پنجابی فلمز میں فٹ ہونے کے لیے ڈیل ڈال ضروری ہے بھائی تھوڑا سا بھاری ہونا ضروری ہے انہوں نے اس پیمانے میں اس سانچے میں خود کو فٹ کر کے دکھایا پھر وقت گزرتا گیا لیکن ان پہ لگتا ہے کہ وقت آگے کی طرف نہیں گزرا پیچھے کی طرف گزرا ہے اس لیے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ وہ ہمیں پہلے سے زیادہ جوان پہلے سے زیادہ حسین زیادہ فٹ زیادہ خوبصورت نظر آتی ہیں اس کے سیکرٹس کیا ہیں آج میں آپ کو ملواؤں گی کیونکہ میری آج کی مہمان خوبصورتی اور فیشن کا ہے حسین سنگم کہ دیکھتے ہی دل کہے یہ دل آپ کا ہوا اور کھلے آسمان کے نیچے وہ آپ کو سرپرائز دینے کے لیے آ رہی ہیں آج اور ہر رستہ ان کے لیے ہے جیک پاٹ لالی ووڈ فلم انڈسٹری کا فخر ثنا فخر کیا حال ہے ثنا
السلام علیکم, کیسی ہیں؟ ویری گڈ بھائی, یہ تو سنا کا انداز ہم نے پہلے نہیں دیکھا ہوا. ہاں سنا, ونڈرفل. کب سے چلا رہی ہیں سنا ہیوی بائک؟ ہیوی بائک ابھی سے لوگ جاننا شروع ہیں, ویسے میں بچپن سے چلاتی تھی. سیریسلی ہیوی والا چلاتی تھی یا بچپن میں چھوٹے والا بائک چلاتی تھی؟ چھوٹے والا, ظاہر سی بات ہے, تو میں بھی چھوٹی تھی. یہ الگ بات ہے, میں ابھی بھی چھوٹی لگتی ہوں. یہ میں نے کہا ہے نا آپ سب لوگوں کو, اور اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. لیکن یار ہارلے چلانا کسی بھی بندے کا ڈریم ہوتا ہے نا. لاہور ہارلے اسٹور کا خوبصورت سا ہارلے دیکھے نہیں, اس کی ڈیش ایک الگ ہوتی ہے, اس کی خوبصورتی ایک الگ. وچ از یور فیوریٹ بائک؟ 883. بیکاز مجھے لگتا ہے اگر لڑکیاں اسپیشلی لیڈیز اس لیے بولوں گی کہ آل دا ینگ وومن اگر چلانا چاہتی ہیں اور ان کا شوق ہے, کبھی بچپن میں چلایا ہے اور کہیں شوق باقی رہ گیا ہے, تو ضرور ٹرائی کریں, بہت مزہ آئے گا. اور 883 دا بیسٹ بائک, کیونکہ ایک تو اس کا جو سائز ہے, کیونکہ اس میں جو حالے میں ہے بہت بڑی بڑی بائکس ہیں. تو اچھا خیر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کتنی بھی بڑی زیادہ بڑے ہونے چاہیے, پیشن ہونا چاہیے, کنٹرول کر لیتی ہیں آپ, اس پہ فٹ ہو جاتی ہیں. مطلب میں نے اتنا کبھی سوچا نہیں ہے, بات ساری ادھر ہوتی ہے. آپ اگر سوچیں, آپ خود ہی اپنے آپ کو بڑا سمجھو. کبھی کبھی کہتے ہیں اگر بائکرز کے بیچ میں سنا چلا رہی ہوں, میں ڈفرینس فیل ہوگا کہ یہ سنا ہے اور یہ ڈفرینٹ ہیوی بائکرز؟ آئی ڈونٹ نو, لیکن مجھے نہیں لگتا ہونا چاہیے. کیوں ہو؟ بالکل, آئی ایم ایکولی, آئی مین جو لیڈیز اور جو خواتین ہیں وہ مطلب بال کیسے باندھتی ہیں جب آپ بائک چلا رہی ہوتی ہیں؟ اچھا وہ میں نے ایسے کر لیے تھے, ٹھیک ہے, تو اوپر سے ہیلمٹ پہنا. ہاں ہیلمٹ. اور آپ کو فیل نہیں ہوا کہ یار بال خراب ہو جائیں گے ہیلمٹ نہیں پہننا؟ میں وہ والی نہیں ہوں, میں ان لڑکیوں میں سے نہیں ہوں, تو اس لیے میں بالکل نہیں یہ سب چیزیں سوچتی. تو میں سمجھتی ہوں کہ اسٹرانگ اور کہتے ہیں جو آپ ہیں آپ اچھے لگتے ہیں اگر آپ اتنا نہ سوچیں, اگر آپ اتنا کانشیس نہ ہو. کانفیڈنس جو ہے نا وہ سب سے پہلی اور امپورٹنٹ چیز ہے, جو آپ بال بنائے بغیر ود آؤٹ میک اپ جو یو نو یو ویئر اٹ, بالکل دیٹ از یور کانفیڈنس. صحیح کہہ رہی ہے نا سنا. اچھا میں نے ایک اپنی جب آپ کا میں انٹروڈکشن کرا رہی تھی نا, تب میں نے ایک بات کی تھی سنا اور وہ یہ تھی کہ سنا کے کمال یہ ہے کہ جب یہ دھان پان سلم اسمارٹ تھی تب انہیں وہ رولس کرنے تھے جس میں یہ اتنی چوڑی چکلی اونچی لمبی جٹی لگے, اور اس میں بھی فٹ ہوئی سرا. ایکچولی اس وقت مجھے ایک تو اوبیسلی آپ انیشیل ڈیز میں نہیں پتا ہوتا, یا جو جس کام میں آپ نے شروع کیا ہوتا ہے آپ کو نہیں اس کا پتا ہوتا, بہت ساری چیزیں. تو آپ ڈپینڈنگ آن ادرس, آپ لوگوں جن کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں کام, آپ کا ٹرسٹ لیول ان کے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو کس طرح لے کر آتے ہیں. میرے حساب سے انہوں نے وہ کیا جو ان کا ایک نظریہ تھا میری طرف دیکھنے کا. لیکن یہ میں چیز آپ لوگوں کو, اس تمام خواتین جو یہاں بیٹھی ہیں اور جو مجھے سن رہی ہیں, آپ کے بارے میں لوگ کیا پرسیپشن رکھتے ہیں, کیا سوچتے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں فرق پڑتا ہے, جو آپ اپنے لیے سوچتے ہیں وہ ہوتا ہے, وہ یو نو یو بیکم واٹ یو تھنک. تو آپ جو سوچیں, میں ہمیشہ آئی آلویز, وہ لوگ کبھی زندگی میں نہیں آئے جو کہتے ارے سنا تمہارا مقابلہ کس ہیروئن سے ہے, تھوڑی سی ذرا جان شان بناؤ, تھوڑا سا ذرا مقابلے میں آؤ, پھر رول ملیں گے, پھر سنا دیکھنا. نہیں پتا تھا کیا جواب دینا, اب مجھے پتا اب آئے تو میں کروں. اگر آپ اگر فرض کے آپ کو ایسے ہے تو کیا جواب ملے گا؟ نہیں نہیں کچھ نہیں کہتی. دیکھیں میں, میری ایک عادت ہے, میں کبھی کسی کو غلط نہیں کہتی. وہ ان کا ایک پرسیپشن, اپنا ایک آئی کیو, ان کا اپنا ایک لیول آف ورک ہے, ٹھیک ہے, اپنی ایک تھنکنگ ہے. آپ کسی کو اپنی بات کے لیے کسی کو غلط نہیں کہہ سکتے. ہاں یو ہیو یور اون اوپینین, اوبیسلی اٹ ڈز ناٹ سوٹس می, ڈیفینیٹلی ناؤ آئی ہیو اے وائس, آئی ہیو دیٹ کریج اینڈ کانفیڈینس. پہلے نہیں تھا, نہیں تھا, نہیں تھا, نہیں تھا. یہ آپ کے سامنے فلم انڈسٹری کی ہیروئن کہہ رہی ہے جس نے اتنی فلمز کی, اور کانفیڈینس, نو بڈی بورن وتھ کانفیڈینس. یہ میں آپ کو بتا دوں, جب آپ دیکھتے ہیں نا کسی کو بہت کانفیڈینٹ, یہ مت سوچیں کہ یہ تو ہے اور میں نہیں ہو سکتا. یہ سیٹ اسکلز ہیں, یہ مائنڈ سیٹ ہے, اینڈ یو نیڈ ٹو بلڈ اوور دا ٹائم. آپ یو نو پیسج آف ٹائم آپ سیکھتے رہتے ہیں, اٹس ا پروسیس آف لائف. اسٹل آئی ایم لرننگ, بالکل ایسے لوگوں سے کانفیڈینس سیکھتی ہوں. تو یہ خود انسپریشن ہے. حالانکہ جب سنا آتی ہے ایک ٹپکل عورت کی, جب سر بالوں کا کلر کیا ہے, سر لپسٹک کون سی لگائی ہوئی ہے, وہ بھی ہونا چاہیے, کیسے لگائے ہوئے ہیں, بیکاز ہم یہی باتیں کر رہے تھے نا, دیکھتے ہیں. بینگ اے وومن, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, اگر آپ کوئی ایسی چیز جن کو بظاہر لوگ کہتے ہیں یہ تو لڑکے کرتے ہیں, ایکسرسائز تو لڑکے کرتے ہیں, بائک تو لڑکے کرتے ہیں, یا آدمیوں کا کام ہے, تو وہ اپنی جگہ, یہ ضروری نہیں ہے کہ جو لڑکیاں تھوڑا سا جن کو ہم آپ کا ایک پرسیپشن ہوتا ہے کہ وہ لڑکوں والے کام کرتی ہیں تو ان کو اچھا نہیں لگنا چاہیے. کیوں نہیں لگنا چاہیے؟ ان کو بھی بال بنانے چاہیے, لپسٹک بھی لگانی چاہیے,
लहंगा भी पहनना चाहिए, साड़ी भी पहननी चाहिए. तो ये नहीं होता कि आप एक तरफ लग जाए. देखें सरा, मैं कुछ बिल्ली, आजकल लड़कियां स्कूटी चला रही हैं भाई, लड़कियां बाइक चला रही हैं. मैंने देखा उन्होंने अपने बाल इतने छोटे छोटे बॉय कट्स रखे होते हैं. एक दो खौतीन से मैं मिली तो मैंने उनको देख के मैं हंस पड़ी. मैंने कहा आप स्कूटी चलाती हैं, आपको कैसे पता है? वो मैंने, मुझे उनके बालों के कट से अंदाजा हुआ कि उसकी वजह से. लेकिन सना हैवी बाइक चलाती हैं एंड बाल अपने उन्होंने कितनी अच्छी तरह से वो मैनेज किए हैं. इट्स ऑल कि आपने अपने अंदर जो एक औरत है उसको भी. दैट्स माय मोटिव एंड एज एन एक्टर, एज अ पब्लिक फेस, जब मुझे लोग देखते हैं तो वो कहते हैं क्या बात कर रही है, इसने क्या कह दिया, मतलब ये तो अपने हिसाब से कहेगी. ऑनेस्टली मैं अपने हिसाब से नहीं, मैं वो चीज़ कहती हूँ और उसे ओन करती हूँ. और अकॉर्डिंग टू जो हम तमाम औरतें, लड़कियाँ, खवातीन, यंग वुमन जिसको रेजोनेट कर सकती हैं कि हाँ ये होना चाहिए. ठीक है, मेरा सिर्फ यूँ था कि बिकॉज वाई आई डू दिन, वाई आई कीप माई सेल्फ लाइक दिस, क्योंकि मैं समझती हूँ कि औरतों को कॉन्फिडेंट होना. अच्छा, आज सना से मैंने तो भाई वो सारी टिपिकल बातें पूछनी हैं. एक तो ये कि पहले मोटे कैसे होते हैं और फिर उसके बाद पतले कैसे होते हैं, फिर बाल कैसे खूबसूरत होते हैं, फिर स्किन कैसे अच्छी होती है, फिर बंदा इतना कॉन्फिडेंट कैसा होता है ना. और बाकी जो कुछ रह जाएगा वो आप लोग ऐड कर देंगे. आप भी कर सकते हैं अगर आप हमारे फैन पेज पे कोई भी ऐसा सवाल जो आप, और आपने जरूर मुझसे पूछना है. और मैं चाहती हूँ कि लोगों की वजह से कि लोगों के ताने कैसे हैंडल करते हैं. एग्जैक्टली ये बड़ा मेन मरला होता है किसी भी खातून का, किसी भी लड़की का. कोई प्रोफेशन चूज करती है, चाहे वो ब्यूटिशियन हो, चाहे वो डॉक्टर हो, नर्स हो, टीचर हो, होस्ट हो, मगर उसको क्रिटिसिज्म जरूर फेस करना पड़ता है. बहुत सारा क्रिटिसिज्म, इतना. ओके, सो वी विल टॉक अबाउट एग, स्टे विद अस, और अपने अपने सवाल भी तैयार कर लेंगे. अभी जब हम वापस आएंगे तो मैं आपके सवालों से शुरू करूंगी. ठीक है, सो अपने लिए तालियां भी और सना के लिए भी तालियां. फॉर ऑल दिस वुमेन, अब आपको हार्ले डेविडसन 338-883 पे कोई भी लड़की नजर आए चलाती हुई तो आप शक कर सकते हैं कि सना भी हो सकती है. हाँ. और सना कहाँ कहाँ पाई जाती है इसके साथ? नहीं नहीं, मैं कहाँ कहाँ सना को एक्सपेक्ट कर सकते हैं? वेंडर नहीं हूँ, बहुत इधर उधर नहीं घूमती. ऑब्वियसली देर आर फ्यू डेज, और हमारा ग्रुप है ट्राइब के नाम से, और उसमें कुछ लड़कियाँ भी हैं, कुछ खवातीन हैं. तो अच्छा, ये कैसे तय होता है ये लड़की है खातून है? मैं खातून इसलिए बोलती हूँ कि कई दफ़ा लोग कहते हैं अरे लड़की क्यों बोल रही हैं खुद को, अरे ये क्यों कर रहे हैं. तो खातून लड़की भी होती है और वो भी होती है. तो इवेंचुअली वी ऑल आर वुमन. वेरी गुड. आई विल टॉक अबाउट यंग वुमन. ऑब्वियसली इसके लिए यंग होना बहुत ज़रूरी है. हाँ, और यंग आदमी यहाँ से होता है और यहाँ से होता है पहले यहाँ से होता है. अच्छा, किस चीज़ बारे में पहले बात करें? आपने पिक करना मेकअप सना, मेकअप देखा तो क्या हुआ? अगर मैं बाइक चलाती हूँ तो मुझे मेकअप का भी पता है. अरे बात नहीं है, पता है, मेकअप आपसे शुरू होता है. नहीं, हालांकि मैं बहुत नॉर्मली इतना मेकअप उस तरह से नहीं करती. दैट इज द आर्ट ऑफ डूइंग मेकअप, कि आप बहुत ज्यादा नहीं करें. अच्छा ठीक. तो लेकिन ये कि मेरा, क्योंकि मेरे काम की नौइयत ऐसी है कि कभी मुझे मेरा कुछ कैरेक्टर होता है, कभी मुझे निगार बेगम बनना पड़ता है, तो कभी मुझे यू नो कोई साहिबान की नरगिस बनना. नहीं, मैं इसके कोई कैरेक्टर की ये वाली सना अच्छी लग रही. ये वाली जो सना है एक्चुअल रियल, ये रियल है, रियल फेस ऑफ माइन. अच्छा, अब इसमें सना मैंने देखा आप डार्कर थोड़ी बेस जो है वो चूज करते हो. आप नहीं कोशिश करते गोरा होने की? नहीं. अच्छा, बल्कि मैं ये ट्रिक और टिप बताऊँ इसका, कि थोड़ा सा अपनी टोन से डार्कर आप अगर यूज करें तो आपका फेस कम लगेगा. जिन लोगों को शिकायत होती है कि हमारा फेस बड़ा आता है और यू नो एक कट्स नहीं आ रहे और बहुत कंटोरिंग करनी पड़ रही है, तो आप विदाउट कंटोरिंग डार्कर. अब मैंने बहुत कंटोरिंग नहीं की. हाँ, मतलब वो जो साइड से ये किया वो नहीं. द रीज़न वाई, एक तो वो अननेचुरल सी लगती है और वो नॉर्मली देखने में अच्छी नहीं लगती. तो डार्कर बेस, वन टोन डार्कर यूज करें, वन टोन डार्कर यूज करें अपनी स्किन. अच्छा सर, दूसरा मुझे फील होता है आपके कट्स माशाल्लाह बहुत खूबसूरत पिछले कुछ अरसे से, बाय द पैसेज ऑफ 2-3 इयर्स जो मैं आपको देख रही हूँ. वो ये क्या सीक्रेट है? वो ये तो चीक बोन निकलना, ये बहुत सारे लोग कहते हैं कि पता नहीं मैंने क्या कराया है. हाँ. क्या बाय द वे, मैंने बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ. मसलन जैसे अगर आप कुछ सुनना चाहते होंगे ना, देयर इज नो टिप्स एंड ट्रिक्स, देयर इज लॉट ऑफ हार्ड वर्क. और हमेशा लोग सुनना चाहते हैं इंजेक्शन नहीं है. इंजेक्शन देखिए अवेलेबल चीजें हैं लेकिन वो लास्टिंग नहीं है. और वो उसका अब किसी की दुकानदारी खराब हो सकती है डॉक्टर्स की, तो वो हमें नहीं करेंगे. लेकिन वैसे जनरली जो आप
एक्सरसाइज से अपनी बॉडी और शेप अप करते हैं वो किसी भी चीज़ से नहीं हो सकती, ठीक है। और हाँ, आपकी डाइट बड़ी क्या क्या कुछ है सबसे तो कि उसके ना ब्यूटी, उनका कलर देखें कि कितना ग्लिटरी, कितना आई लव कलर, कितना खूबसूरत डॉली से कलर्स हैं, है ना। तो ये भी शो करता है। मैंने ये बताओ ना कि नॉर्मली लड़कियां जो स्पोर्ट्स लाइक करती हैं, स्पोर्ट्स में होती हैं, वो थ्रेडिंग भी नहीं करती, क्यों? बाल इतने से कर लेती हैं। अगर वैसे उनसे बात करो ना, वैसे ऐसे करके खड़ी होती मैं रखना चाहिए, बट हर जगह नहीं खोलूं से ना। हाँ हाँ प्लीज। अच्छा, इसमें बहुत सारा मालूम होता है, बहुत सारा है, लेकिन इतना सारा मैं यूज नहीं करती, बट कुछ चीजें जरूरी होती हैं। जैसे ये तो मेरी आई मेकअप रिमूवर है, जो बड़ा जरूरी होता है, क्योंकि मैं ये बहुत टिपिकल है, कोई खास है नहीं, मतलब ये तो एक ब्रांड का है, लेकिन किसी भी अच्छी ब्रांड का जो है आई मेकअप रिमूवर मैं यूज़ करती हूँ। मैं दूसरा वो वाइप्स नहीं करती, वाइप्स जो होते हैं ना मुझे सूट नहीं करते, स्किन को थोड़ा सेंसिटिव कर देते हैं, इससे मैं नहीं यूज़ करती वो। बिल्कुल सही। तो उससे बेहतर होता है कोकोनट ऑयल यूज़ कर लें, अगर आपने मेकअप रिमूव करना है और वाइप की स्किन ऑयली है। आपकी ऑयली नहीं, मेरी ड्राई है, लेकिन कोकोनट ऑयल ऑयली स्किन के लिए भी है, मतलब ऑल टाइप स्किन आप यूज कर सकते हैं, कोई भी स्किन आपकी हो, क्योंकि द रीजन वाई जो कोकोनट होता है उसका बेसिकली वो आपकी ड्राई करता है स्किन को इवेंचुअली, यानी कि उसके बाद आपकी स्किन ड्राई हो जाती है, थोड़ी देर के बाद देखें ना एब्जॉर्ब कर लेता है तेजी के साथ, ऑयली नहीं, ऑयली नहीं करता। अच्छा, ये क्या? अच्छा, ये बहुत सारी चीजें इतनी ज्यादा मैं यूज तो नहीं करती, दिखा तो शेड्स है मेरे सिंपल शेड किट्स। हाँ, बिग टाइम फैन ऑफ मैक, तो मुझे मैक की चीज़ें अच्छी लगती हैं। आई डोंट नो, वैसे और भी होती हैं, ठीक है। जैसे ये मेरे पास ये कॉम्पैक्ट, ये है कॉम्पैक्ट है, इसको जैसे नॉर्मली मैं लाइट से यूज कर लेती हूँ। एंड मैं आज क्या क्या लगाया है, आज क्या मेकअप किया है? अच्छा, आज कैसे किया? सबसे पहले क्या लगाया? सही है, सबसे पहले मैंने ये बेस है नहीं, ये हाँ लाइट सी क्रीमी सी है, कॉम्पैक्ट है, वैसे इसको कॉम्पैक्ट भी यूज कर सकते हैं, मैंने वो किया है। और मैंने हाइलाइटर लगाया है, जैसे मैं आपको शेड से भी ले लेती हूँ। सना सॉरी, सना ये क्या चीज है भाई? ये क्रीमी कॉम्पैक्ट है ना, थोड़ा सा, यानी कि आपको बेस की जरूरत नहीं पड़ती, तो आपने ये लगाया? इसको वॉश करके रखो। नहीं, मैंने नीचे नहीं गिरा। अच्छा, ये अपसाइड ऐसे गिरा। ओके, आपके लिए अच्छा हो गया। तो वैसे हर एक की स्किन और हर एक की चॉइस अपनी अपनी है, आपको जो पसंद होता है। मैं भी दो तीन किस्म के नॉर्मली यूज करती हूँ कभी डे टाइम के लिए, तो आई प्रेफर डे टाइम में बहुत बेसी लुक नहीं होनी चाहिए, तो मैं आई ओनली यूज दिस। तो आज ये लगाया हुआ है? हाँ, दिस इज कॉम्पैक्ट, जो कि कॉम्पैक्ट भी है, थोड़ा क्रीमी फाउंडेशन भी है, ठीक है। और इसका नंबर है BBICI कूल ब्लॉन्ड और कूल बोन, और थोड़ा सा हाइलाइटर मिक्स कर लें अपने, क्योंकि मेरी स्किन क्योंकि ड्राई है, तो मैं थोड़ा सा एसेंशियल ऑयल डाल के फिर करती हूँ, कोई भी विटामिन ऑयल भी कर लें, उसे मिक्स करके ना लगा के वो कर लें। तो जैसे मैं तो अगर हाइलाइटर नहीं हो तो आई शेडो से ये वाला शेड भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो वो आपको थोड़ा सा ग्लोई डूई सी, हमने बेस ये लगा ली, उसके बाद हमने क्या किया? ये मेरा आई शेडो भी यही है नॉर्मली, मैं क्योंकि बेसिक जो लगाती हूँ, और मैंने काजल लगाया हुआ है, काजल के साथ सिर्फ ये लगाया हुआ है, ठीक है, और मैंने खुद ही मेकअप किया। ठीक है, डन, वेरी गुड। तो नॉर्मली यही होता है कि मैं लिप बाम में लगा लेती हूँ, या ये जैसे अभी मैंने लाइट सा ये लगाया था, ये भी ग्लॉस है, दो तीन वैसे ऑप्शन रखे हैं, बट मैंने अभी यही यूज़ किया, अभी यही यूज़ किया है। ये क्या चीज़ है? ये लिप ग्लॉस है, ये एक नेचुरल थोड़ा सा टेंट सा, ये बहुत खूबसूरत लग रहा है, टेंट सा बिल्कुल नेचुरल सी फील देता है, आपके ऐसे लिपस्टिक वाली नहीं फील आती। तो बाकी ये नॉर्मल आई थिंक हर एक के पास होंगे, मुझे ऐसा लगता है ये मेकअप मेरे से ज़्यादा लड़कियों के पास होता है, और वो ज़्यादा यही कह रही है, ज़्यादा मेकअप होता है लड़कियों के पास, बिल्कुल, बहुत लड़कियाँ शौकीन होती हैं। और मुझे लगता है अगर आपने सना कहीं ट्रैवल करना मुल्क से बाहर, तो कितना मेकअप साथ जाएगा? इतना ही होता है, मैं ट्रैवल भी जब करती हूं साथ। इसमें क्या है? नहीं, हाँ इसमें ना, एक सेकंड, इसमें मेकअप नहीं है, इसमें कुछ मेरी एक्सेसरीज थी जो मैंने यूज नहीं की, लेकिन मैं रखती हूँ, मैं आपको दिखा दूँ क्या है। अच्छा, ये तो मेरा हैंड क्रीम है, हैंड लोशन है, ठीक है, या आई लव इसकी स्मेल, मुझे बहुत अच्छी लगती है, तो इसलिए बहुत पुराना, मुझे शनैल है, और मुझे बहुत बहुत ये पसंद है, बहुत पुराना सेम ब्रांड, ये मुझे मेकअप से फॉलो कर रही हूँ। ये मेरा मॉइस्चराइजर है, ये इट्स वेरी गुड।
मैं यूज करती हूं ये फेस के लिए है या के लिए? उसके लिए नहीं फेस के लिए है दिस इज योर फेवरेट ब्रांड हां ठीक है इसका लेकिन मैं क्योंकि होता है ना किसी कोई आपको ब्रांड सूट कर जाती है एंड देन यू स्टिक टू दैट तो वो वैसा यानी डेली केयर में ये आपका मॉइस्चराइजर है और हर वक्त लगा के रखती हैं हां मेकअप से पहले भी क्योंकि मेरी ड्राई स्किन है ना ठीक है वैसे इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे पसंद होती हैं नॉर्मली मैं मुझे कलर्स बहुत पसंद आते हैं हाँ. तो ये मैंने यूज़ नहीं किया बट मैंने रखा हुआ था ये मेरा ब्रांड है आजकल नियॉन कलर्स बहुत इन है हाँ. तो वो बहुत मुझे फैसिनेट करते हैं ना ठीक है तो आजकल क्योंकि बैंड भी बहुत इन है तो वो मुझे दो तीन बैंड रखे वेरी गुड लगाए नहीं लेकिन मैंने रखे और प्राइस टैग्स के साथ रखे नहीं नहीं इसलिए कि वो मैं अभी लगाए नहीं ना यूज़ ही नहीं किया मेरा लगाए मेरे इस बैग में पड़े ही थे ठीक है ये क्या चीज है इतनी गोल्डन एंड ग्लिटरी ये हुप्स है कानों के हुप्स आर ऑलवेज इन जब भी मुझे बहुत ज्यादा मैं अपने कैरेक्टर के हिसाब से तो ज्वेलरी पहनती नॉर्मली मैं बहुत कम ज्वेलरी पहनती हूँ या मुझे हुप्स पसंद आते हैं इस तरह के ये मैं पहनती हूँ हाँ और इट गोज विद एवरीथिंग लाइक आप सलवार कमीज ईस्टर्न भी पहना है तो भी चले जाते हैं कुछ वेस्टर्न है तो भी चले जाते हैं तो इट्स गुड टू ये क्या ये मेरा गले का यानी कि कोई भी मैं सोच रही थी मैं कुछ और पहनूं समथिंग लाइक दैट शोज मी सेलिब्रिटीज एक्ट्रेस लोग ठीक है लेकिन मैं बाइक नहीं चला सकती थी तो इस तरह तो ज्यादा अच्छा लग रहा है ना वही तो मैं कह रही हूँ ये तो मैं कपड़े पहन के आई थी तो उन्होंने कहा नहीं आपने मतलब ऑफ कोर्स यू नो यू हैव टू कम अपनी बाइक पे आना है तो जरा उस तो बाइक के लिए फिर वो बिल्कुल रिस्क नहीं लेना सलवार कमीज नहीं चलानी या मतलब इस तरह ना हो कि ड्रेस फट जाए बाइक के अंदर बिल्कुल सही बल्कि जो लड़कियां पीछे बैठती हैं बाइक के पीछे भी बैठती हैं वो भी टांग इधर उधर करके बैठा करें एक ही तरफ टांग करके और दुपट्टा अपना अच्छी तरह लपेट के सिमेट के आगे करके मैंने बहुत सारे लोगों को ऐसे एक्सीडेंट होते देखा है और दूसरी बात यह है कि नो मैटर आपने वहां से सिर्फ इतना भी आना हो हेलमेट जरूर यूज करें अच्छा मैक का ये शेड जो कि सना ने यूज किया इस वक्त ये डार्क है देखिए ये डार्क तो ये आप मतलब आराम से लगा लेती हो आपको ये नहीं होता ये मैंने अभी हाँ ये मैंने बिल्कुल थोड़ा सा लिया है जैसे मैंने ज्यादा वो ये वाली लगाई थी क्योंकि ये बेस मैंने कहा ना ज्यादा बेस नहीं लगाई ठीक है तो ये इसके साथ ये मैंने बताया ना डार्कर यूज करती हूँ ये मेरी देखें टोन से डार्क है थोड़ी हाँ, सी बिल्कुल सही तो मैं लाइटर नहीं यूज करती बाकी कुछ और भाई मेकअप में क्या पूछना है ब्रशेज बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ब्रशेज बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके मेकअप चाहे आपके पास तीन चीजें हो आपके पास ब्रशेज अच्छे होने चाहिए ये कौन सा ब्रश है बातें करने लग गए और ये कौन सा ब्रश है और ये ब्यूटी ब्लेंडर बिल्कुल से इतने ब्रशेज सना सारे यूज नहीं होते लेकिन चाहिए होते हैं सना इतने ब्रशेज परा हाँ क्यों तुम तो ऐसे कह रहे थे कभी यूज नहीं किए इतने नहीं यूज किए मेरे अंदाजा करो लेकिन आपको हर तरह लुक एट दिस इतने ब्रशेस कैरी करने के लिए भी बड़ा हौसला चाहिए सना ब्रशेस जो या कुछ खाना है तो अगर आपके पास चम्मच नहीं है तो खाएंगे कैसे तो इसलिए ब्रशेस नहीं है तो मेकअप और शेड ब्लेंड नहीं कर सकते यार ये आपको पता चल गया कि सना का फेवरेट ब्रांड कौन सा है बाय द वे इट्स फॉर हेयर ये आपके सामने सारा कुछ क्या है ये सब फॉर हेयर बाय द वे इट्स फॉर हेयर यस क्या क्या करता है ये एक तो आपके बालों की में खुशबू आती है इसकी खुशबू बहुत अच्छी है प्लस ये हीट प्रोटेक्टर भी है वेरी गुड अच्छा सना के बाल भी यूज करना चाहिए अगर मैं सही नोटिस कर रही हूँ तो सना के बाल भी पहले से थिकर हैं एंड जिसे कहते हैं ना हेल्दियर है उसका क्या सीक्रेट है जस्ट बिकॉज आई फॉलो द हेल्दी लाइफ स्टाइल दैट्स व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट के इट्स नॉट के आप एक पर्टिकुलर चीज को चिपक जाए और आप वही शुरू करते हैं इफ यू डूइंग एक्सरसाइज यू नीड मल्टीविटामिन यू नीड सम हेल्दी डाइट यू नीड जो भी हेल्दी फाइबर ठीक है तो ये सारी चीजें आप जैसे हम डाइट लो करते हैं खाना पीना छोड़ देते हैं ठीक है ना तो ये नहीं करना थोड़ा सा क्या होता है कि यू नीड टू नो फर्स्ट ठीक यू नीड टू गेट अवेयर ऑफ दैट कि आप करने क्या जा रहे हैं कोई भी डाइट कोई भी एक्सरसाइज कोई भी मेकअप में कुछ रह तो नहीं गया ना ये डन है ना हाँ कितनी देर सना को मेकअप में लगती है 15 मिनट और बाल बनाने में 20 मिनट 20 मिनट
15 से 20 मिनट बाल में ज्यादा टाइम लगता है. बिल्कुल सही. अच्छा जी, मेकअप की तसल्ली हो गई या इज देयर समथिंग एल्स जो आप जानना चाहते हैं? हाँ, कुछ ही था. हाँ सर, कोई आपकी टिपिकल मेकअप टिप, जैसे कि आपने बताई बहुत अच्छी है कि डार्क कलर मैंने काशी से शेड लिया था जो कि मुझे बहुत पसंद है. अच्छा, जहाँ शनैल की बात है वहाँ काशी से भी लिया हूँ. और ये शेड कहाँ लगाती हैं आप? ये बहुत अच्छा इसका आता है, ये आईज के ऊपर, ठीक है, और इसके ऐसे आईब्रो भी शेप अप कर सकते हैं और थोड़ा आईज के नीचे थोड़ा. इसका मतलब सना को जहाँ पे जो चीज़ अच्छी लगती है सना वो पिक कर लेती है. हाँ, तो कितना स्पेंड करती हैं अपने ऊपर पैसा, मतलब कितना अपने ऊपर लगाती हैं? सिर्फ अपने ऊपर ये मैं बल्कि एक मैसेज भी देना चाहूँगी कि ये ज़रूरी नहीं होता कि अगर हर चीज़ मैं बजट से चलती हूँ. I always go with the budget. और मैं बजट कौन सा होता है? मियाँ वाला बजट भी शामिल होता है उसमें कि अपना ही बजट होता है? नहीं, दोनों का ही होता है. दोनों का, ठीक है ना. अब ये नहीं कि मियाँ है तो उसका क्या कसूर है कि उसी पे सारा बजट डाले. दोनों मिलके करते हैं, मतलब इन द सेंस. खैर इतनी खैर ऐसी चीज़ों का कोई नहीं होता, वो ही आई ऑलवेज बाय ही समथिंग गेट इट फॉर मी, तो वो ऐसा नहीं होता. अगर डायमंड लेना हो तो वो सना अपने पैसों से लेगी कि मियाँ के पैसों से लेगी? यू डोंट लाइक डायमंड? यू लाइक? आई लाइक माई सेल्फ. क्या फायदा, क्या फायदा आपने 50,000 का ड्रेस पहना हो, डायमंड्स पहने हो और आपकी स्किन नहीं अच्छी और लोग आपको कॉम्प्लीमेंट नहीं दे रहे. मैं 300 की टी शर्ट पहन के, 300 की, हाँ 300 की टी शर्ट है, ओके, पहन के आई एम टेलिंग यू, बिकॉज इसमें कोई ऐसी बात नहीं है गाइस. ये सिर्फ इसलिए कि आप वट एवर आपके पास है, try to be happy, try to accommodate and fit in that situation rather than to follow other. बिल्कुल सही, क्या बात है, very good. मगर you are watching the one wealthy lady. ये इसका मतलब ये नहीं है कि सना के पास है कुछ, सना के पास बहुत कुछ है. ये मेरा, लेकिन ये मेरा कोई compliments नहीं है. हाँ, कि मेरे पास क्या है, what I give, that's my compliment. But I'm telling you, that's my compliment. नेक्स्ट ब्रेक में हम आएंगे. अब किस चीज की तरफ चलना है? अब क्या, मेकअप तो हो गया, अब क्या फिटनेस पे बात करें? जो आपका दिल चाहे. सो अब हम सास बहू पे बात करें. आई डोंट माइंड. ओह, सो आज गेट सेट, हम बहुत सारी बातें जो करने वाले. स्टे विद अस. आज हम मिल रहे हैं सना फखर से, जो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री का फखर तो है ही, बहुत सारी खवातीन के लिए रोल मॉडल हैं और होना भी चाहिए, इसलिए कि हमें देखना चाहिए कि अनकन्वेंशनल, वेरी अनकन्वेंशनल. पहले तो बताओ सना, बच्चों के बाद तो यार खवातीन कहती है हम जो मर्जी कर लें, एक तो पेट कम नहीं होता, कूले कम नहीं होते, वजन कम नहीं होता. तो आपने कितने बच्चे माशाल्लाह से सना? आई हैव टू बॉयज, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह. बड़े वाला 8 ईयर का है, छोटा वाला 5 साल का है माशाल्लाह से. कल उसकी बर्थडे थी, वो भी करके आई हूँ. अच्छा, ये आपने जो सवाल किया है बहुत अच्छा किया है कि औरतें समझती हैं कि शादी के बाद, स्पेशली बच्चों के बाद, उनका वज़न कम नहीं हो सकता. ऐसा मैं भी सोचती थी, लेकिन मैंने इस एफर्ट को नहीं छोड़ा और ये सोचा कि जब आप कांस्टेंट किसी चीज़ के पीछे पॉजिटिवली लगते हैं और आप चाहते हैं कि उसमें आपकी एनर्जी लेवल इतना हाई हो जाता है कि वो सारी चीज़ें आपको हेल्प आउट करती हैं. वो जो आपकी डिफ़िकल्टीज होती हैं वो आपकी अपॉर्चुनिटी बन जाती हैं. तो दैट्स माई मैसेज टू ऑल द वुमेन के आपने ये चीज नहीं, अपनी होप नहीं छोड़नी. सबसे पहले सर डिप्रेशन भी आता होगा, बहुत सारे दिन दिक्कत करता होगा, दिल नहीं, आज नहीं जाना, इमोशन थक गई हूँ, टाइम नहीं है. बहुत सारे लोग सोचते हैं कि ये जो मोटिवेशन है मैं, मुझे कहाँ से आती है? आई मीन हाउ लाइक ऑलवेज बीन सो मोटिवेटेड एंड सिंस लॉन्ग टाइम टू टिल नाउ वाई. एक तो सबसे पहले आपने ये कोशिश करनी है कि कोई भी चीज़ करें, आइदर योर प्रोफेशन, आइदर योर थिंग, टेक इट सीरियस, उसको सीरियस लें. दूसरा, फाइंड अ पैशन आउट ऑफ दैट. पैशन होना चाहिए कि मुझे क्या करना है. अच्छा, मेरा क्या था, मुझे ऐसा लगता था कि इट वॉज नॉट माई मोटिव के ओ मैं अपने आप को कहीं से सेल्फ इस्टीम मेरा ख़राब हो गया हो या मैं, मुझे लगा हो कि ओहो मैं बहुत बुरी लग रही हूँ. नो, ऐसा नहीं था. बॉडी इमेज या बॉडी शेमिंग इज देयर, बॉडी शेमिंग इज देयर एंड आई स्टिल रिमेंबर दैट I've been rejected several of time for my body shape. Roles? Media mein? Ji, I have been rejected for so many roles. Achha. So, I mean, it's not that. Moti hai. Haan, uski reason ye hai ki, because of my body shape.
तो मेरी शेप और वो तो एक अपनी जगह था, बट वो उस चीज़ ने मुझे डाउन नहीं किया. मुझे जो चीज़ थी दैट इज़ एवरी वुमन वॉन्ट्स टू गेन एंड विच इज सेल्फ कॉन्फिडेंस. सेल्फ कॉन्फिडेंस जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है, और वो आपको आपकी पर्सनल लाइफ, आपका प्रोफेशन, आपकी कोई भी फील्ड में आप जहाँ जो भी हैं, टीचर हैं, और उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस का कितना ताल्लुक है आपकी अपीयरेंस के साथ, क्या फिट है? आपकी जिंदगी का ताल्लुक आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस से है. आपका जितना सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता है और होता है उसके हिसाब से यू डील योर लाइफ. एक्सरसाइज में या अपने इन चीजों में गुजरते हैं जो भी. अच्छा, मुझे बहुत सारे रैंडम क्वेश्चंस आते हैं, मेरे फैन पेज वाले मुझे बहुत सारे भेजते रहते हैं कि आप, मेरे पास अक्सर टाइम नहीं होता, बट मोस्टली एक ही तरह के क्वेश्चंस होते हैं. तो मैं आज क्योंकि चैनल पे बैठी हूँ तो बहुत सारी लड़कियाँ, ख़वातीन जो मुझे मैसेज करती रहती हैं, उनको मैं बोलना चाहती हूँ कि उनका मेन क्वेश्चन होता है कि प्लीज़ हमें कोई बताएं वेट लॉस का. वेट लॉस हम कैसे करें, और हम होप छोड़ चुके हैं, हम ख़त्म हो चुके हैं, हमें लग रहा है कि हमारी लाइफ एंड हो गई है. ऑनेस्टली ये सब चीज़ें मुझे भी लगती थी. आप कुछ अलग नहीं सोचते. आपको ये कब लगा कि मेरी जिंदगी एंड हो गई है, बस खत्म? देयर वाज अ पॉइंट ऑफ टाइम व्हेन आई मतलब मैं ऐसी थी नहीं, बट ठीक है, एक टाइम था व्हेन आई स्टार्ट सिंकिंग ऑन के मुझे लगा कि बस ये तो मेरा बैड टाइम है, एंड देन यू नो सर्वाइव कैसे करूँगी, यू नो अपनी पर्सनल लाइफ में बॉडी शेमिंग एंड पीपल द वे. आप देखिए, लोगों के अल्फाज भी नहीं होते, लोगों के लहजे होते हैं जो याद रहते हैं आपको. लफ्ज भूल जाती हूँ लेकिन लहजे याद रखते हैं. तो वो जो लहजे होते हैं वो आपको बताते हैं कि वे यू स्टैंडिंग. एंड वी आई डोंट नो हम क्यों एक्सपेक्ट कर लेते हैं लोगों से. पहली चीज़ तो ये, मैं आई वॉन्ट टू टेल के डोंट एक्सपेक्ट फ्रॉम अदर्स, एक्सपेक्ट फ्रॉम योर सेल्फ. मेक योर सेल्फ सो स्ट्रॉन्ग कि आपको किसी की हस्बैंड भी अदर्स में डालेंगे कि अपनों में डालेंगे, सास को अदर्स में डालेंगे अपनों में डालेंगे, बहन भाइयों को अदर्स में डालेंगे अपनों में डालेंगे, क्योंकि यही रिश्ते बाजू का जो हमारे बहुत नजदीक होते हैं. इस तरफ भी आती हूँ मैं, आपको बताती हूँ कि हाउ इम्पोर्टेंट एनीबडीज हेल्प फॉर यू, लाइक यू नो जो आपके खास करके क्लोज होते हैं. लेकिन हम बात कर रहे थे कि मैं जो खवातीन कहती हूँ वेट लॉस नहीं हो सकता, ये सब कुछ मैं सोचती थी, लेकिन एक चीज़ मेरे अंदर थी कि मैं बहुत डिटर्मिंड थी, मैं बहुत परसिस्टेंट थी, मैंने इस चीज़ को छोड़ा नहीं. मैं बहुत दफ़ा, जैसे कहते हैं ना, आप नहीं चल पा रहे होते और चलने की कोशिश करते हैं, जैसे हम बचपन में चलना सीख रहे होते हैं एंड देन आप गिरते हैं तो आप उठ जाते हैं. मगर जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमारी लाइफ में दो चीज़ें बहुत आती हैं, एक ईगो, एक फियर. फियर गिरने का, ईगो ये कि कोई हंसना पड़े. यही चीज़ होती है सब खवातीन का, ये होता है कि मुझे कहेंगे बड़ा शौक चढ़ा हुआ है, बड़ा क्या कर लोगी, मिस वर्ल्ड बनना है. ये मोस्टली ताने लड़कियों को मिलते हैं और मुझे पता है. मगर मैं ये कहती हूँ कि ये मत सोचें, ये अल्लाह पाक ने दो कान दिए ना, यहाँ से सुने यहाँ से निकालें. ठीक है, डू वट एवर यू वॉन्ट. अच्छा, वजन कैसे कम होगा ये सारा कुछ करने से? वजन तो नहीं कम होगा ना, कुछ और यहीं से शुरू होगी, शुरुआत यहीं से होगी. अच्छा, शुरू ये पहला स्टेप है. पहले अपनी रूटीन बनाने से पहले मेकअप योर माइंड. ठीक है, अपना माइंड सेट चेंज करें कि एक इन वर्ड्स की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है. जैसे पिछले दिनों फिरदौस जमाल साहब का और मायरा का एक कॉन्ट्रोवर्शियल सीन हुआ था. वो क्यों था? वो इसलिए था कि चॉइस ऑफ वर्ड वर बैड. आई हैव अ ग्रेट रिस्पेक्ट फॉर द सीनियर एक्टर्स, बट थोड़ा वर्ड हार्श नहीं होने चाहिए. आपने कहना भी है थोड़ा सा लाइटली, क्योंकि एटलीस्ट यू नो वी शुड रिस्पेक्ट एज अ वुमन, वी शुड रिस्पेक्ट एज अ कलीग. ठीक है, वी आर द सेम फ्रटर्निटी. ठीक है, सो व्हाई आई एम यूजिंग दिस वर्ड, बिकॉज चॉइस ऑफ वर्ड्स आर रियली इंपॉर्टेंट. और व्हाई आई एम सेइंग वर्ड्स आपके अपने लिए भी इंपॉर्टेंट होते हैं, आप खुद के लिए भी जो वर्ड्स यूज करते हैं ना उसका भी एक एनर्जी होती है कि मैं कहूँ मुझसे नहीं हो सकता, मैं तो कभी नहीं कर सकती, मैं तो आई एम द लूजर. ये ना बोले क्या कहते हैं, आप गिर भी गए तो आप कहें आई कैन मेक इट, मैं कर सकती हूँ, मुझे मैं स्ट्रांग हूँ. ओके, हमने ये कह दिया मैं कर सकती हूँ, उसके बाद करना क्या? आए करना भी है, सिर्फ बोलते नहीं रहना. करना भी. अच्छा नहीं, वेट लॉस का जो है एक मेरे पास ये क्या चीजें रखवाई हैं आपने? अच्छा, एक्सरसाइज तो है ही, लेकिन कुछ चीजें हैं जो कि हेल्दी हैं और आप अपनी लाइफ में ना शामिल कर लें. उसकी वजह यह है कि हम लोग जब एक चीज फॉलो करते हैं तो दूसरी चीज हम भूल जाते हैं. हम एक्सरसाइज करते हैं तो हम डाइट की तरफ ध्यान नहीं दे रहे होते और हम भूखे रह रहे होते हैं. सो अब थोड़ी देर आपने फोकस करना है, क्योंकि सना हमें बताने जा रही है कि 4 हफ्तों में स्लिम एंड स्मार्ट नजर आए.
बिल्कुल, चार हफ्तों में स्लिम स्मार्ट नजर आए और उसके बाद मेंटेन करें, ठीक है? सही है कि नहीं? बिल्कुल सही है, मेंटेनेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट। बिल्कुल ठीक। सबसे पहले क्या करिए? अच्छा, ये स्मूदी, ये एक स्मूदी है जो कि जो लोग एक्सरसाइज शुरू करना चाहते हैं और वो सोचते हैं कि उनकी एनर्जी लेस है, और वो क्योंकि मुझसे मोस्टली यही सवाल किया जाता है, तो मैं इसे बहुत अच्छा लगा बिकॉज मैं सिर्फ इस जर्नी में नहीं थी बट आई वॉज इवन टीचिंग माई सेल्फ एज वेल कि आई वॉन्ट टू। पहली चीज़ है कि यू नो आप यू शुड बी वेल अवेयर, अवेयरनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू कैन मेक बेटर चॉइस, ठीक? एंड इफ यू कैन मेक बेटर चॉइस यू कैन एक्सपेक्ट बेटर, ठीक? तो बेटर रिजल्ट आपको पहले समझना चाहिए कि आप खा क्या रहे हैं और क्यों खा रहे हैं। Done. ये एक स्मूदी है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ जो मैंने इन्वेंट की है। इन्वेंट की है? यस, वेरी गुड जी, इन्वेंट की है। इसको कोई भी डाइट्रिशियन जो है वो चैलेंज मैं उनको कर सकती हूँ कि इट्स रियली कितना सर आप यूज करते हैं? कितना यूज करती हूँ? डेली डेली यूज करती हूँ, ऑलमोस्ट डेली। कहीं मैं आउटडोर हूँ यानी कि ट्रैवल में, ऑलमोस्ट डेली कितनी क्वांटिटी? ये मैं आपको बता रही हूँ ना। हाँ। इतनी पहले सारे ब्रेक लेनी, ब्रेक ओके तो फिर ब्रेक के बाद आके बता दें। नहीं, स्मूदी पहले बताएंगे, बता के जाना ब्रेक फिर डिटेल। तो अब यही तो बताना चाह रही हूँ कि पहले लोग समझे कि हम खा क्या रहे हैं, ठीक है? पता ही ना हो, अच्छा जी ये बस पीना, इससे पतले होना है, बस तोड़ो और पी जाओ, ये कहाँ चाहे नहीं पी सकती, पहले समझो। ओके, ये एक स्मूदी है जो अगर आप एक्सरसाइज करने वाले हैं और आप चाहते हैं कि आपकी एनर्जी भी सही रहे और आपका फैट भी लॉस हो, तो आपने डेली जो है एक्सरसाइज से पहले जाने से पहले, अगर आप सुबह करते हैं एक्सरसाइज तो आप नाश्ता करें बगैर जाके एक्सरसाइज करें, तो पहले ये एक स्मूदी पी लेंगे तो आपको एक एनर्जी भी मिलेगी और साथ में आपको इससे वेट भी कट होगा, ठीक है? एक एप्पल, ठीक है? एक एप्पल आप इसको मैं बताती हूँ ऐसे काट लें, ठीक है? खुद बनाती हैं मैं या ऑर्डर करती हैं? कभी ऑर्डर भी करती हूँ, कभी खुद भी बनाती हूँ। ओके, तो दोनों चीजें ऑप्शन है मेरे पास, ठीक है? तो कोई बात नहीं ना, कभी बंदा हेल्प भी नहीं लेता है। बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, एक सेब और ये पालक है, ठीक? और कच्ची, ये कच्ची पालक, बिल्कुल, ठीक है? इसके आपने चार बड़े पत्ते ले लेने, ठीक है? जरा साफ साफ ढूंढ रही हूँ ना। हाँ। अभी इन्होंने गंदे मंदे ला के दे दिए मुझे पालक, आजकल ऐसी आ रही है, ढूंढ ढांड के उसको। हाँ। सेब निकाल ले, तो ये मेक श्योर के साफ हो वरना वो रेत सी फील होती है। हाँ। कि वो नहीं, धोली हुई साफ सुथरी अच्छी तरह क्वालिटी की हो, ठीक है? ये दो तीन, ये चार कोई मेथ, ये है? चार, इसे की क्वांटिटी ऑफ, ओके ठीक है? एक सेब, चार पालक के पत्ते, एक सेब और चार पालक के पत्ते, लेकिन इसको आप ये डंडियां काट लें, ठीक है? मैं बहुत देसी तरीके से सिंपल बता रही हूँ, मैं कोई डाइटिशियन नहीं हूँ, ठीक है? लेकिन ये वो है दैट यू नो आई यूज एवरी डे, ठीक? अपनी शूट में भी ले जाती हूँ बना के। ये मेरे एक आइस बॉक्स होता है जिसमें मैं अक्सर फ्रूट्स वगैरह कुछ पानी अपना जूस वगैरह को रखती हूँ, तो ये मेरा जो होता है स्मूदी साथ होता है। कभी कभी मैं वर्कआउट के बाद यूज करती हूँ, ये आपके ऊपर है अगर आप पहले एनर्जी लेस फील करते हैं एक्सरसाइज से पहले और या बाद में। अच्छा, पहले मैं इंग्रेडिएंट बता दूँ। एक सेब, चार पत्ते पालक, थोड़ी सी मतलब इतनी आई गेस इतनी, हाँ इतनी काफी है, दालचीनी, दालचीनी थोड़ी सी, बिल्कुल ठीक है? और आपने, और फ्लैक्स सीड चम्मच नहीं है, एक चम्मच फ्लैक्स सीड डालना है, चुटकी से डालने, चले मैं अंदाजन ना, एक खाने का चम्मच, हाँ ठीक है? अब ये बनाएंगी आप क्योंकि ये, और इसको दही में बनाना है? मैं हाँ वही बताती हूँ। या पानी में बनाना है? नहीं, पानी आपने बिल्कुल थोड़ा सा जैसे इतना सा यानी के एक औंस बनाना, क्या मुश्किल है? और चार चम्मच दही, ठीक? इसको डालें, पानी भी चाहिए होगा जी मुझे। इस सारा कुछ इसमें डालेंगे हम। हाँ। और बटन दबा देंगे। हाँ। दुनिया का सबसे आसान काम है जो बटन पे होता है। थोड़ी सी फ्लेक्सीड, एक चम्मच क्योंकि डालने होते हैं ना, और डालेंगे। हाँ बस, ठीक है? और मुझे चम्मच चाहिए होगा, प्लीज चम्मच दे दें मुझे, चम्मच दे दें। चार चम्मच इसमें दही डलेगी और थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा। ये टीम में मेरी सारे लड़के हैं, सो यू नो उन्हें ये नहीं पता कि दही डालने के लिए चम्मच भी चाहिए होता है। शुगर नहीं है ना, और थोड़ी सी हनी होता है ना, लड़कों के साथ क्यों ये प्रॉब्लम होता है यार, उन्हें पता सिखाए उनको कि क्या है दही के साथ। जब लड़कियां लड़कों वाले काम सारे कर सकती है तो लड़कों को भी आने चाहिए, इस पे तालियां होनी चाहिए। कोई बुरी बात नहीं, अच्छा वैसे आप अपने लड़कों को सिखा रही हो? यही मैं बताना चाह रहा हूं, आप बिलीव करें कि मेरा बेटा 8 साल का है, मैं उसको जब भी स्कूल से आता है उसको कहती हूँ कि वो अपने जूते उतार के, मोजे उतार के अपने जो है लॉन्ड्री में डाले, जूते अपनी प्रॉपर जगह पे रखे, बैग अपनी जगह पे रखे, और मैं भी उससे उसको ट्रेनिंग दे रही हूँ। किचन में जब वो खाना ख़त्म कर ले तो अपनी प्लेट जाके वॉश बेसिन पे रखे, तो ये अभी से मैं
वेलकम बैक। इससे पहले कि हम और बहुत सारी बातों में उलझे, आपको बताते चलूं कि ए प्लस की स्क्रीन पे बहुत जल्द आप सरा फखर को नुमान मसूद के साथ देखेंगे हमारे ड्रामा सीरियल यतीम में। जी, और उसमें क्या क्या कुछ होगा सना? अजीम अहमद इसके डायरेक्टर हैं, ब्लॉकबस्टर हैं, और उसमें क्या है एक कहानी है जो कि बहुत दफा स्क्रीन पर आ चुकी है, लेकिन जालिम बनी हुई है कि मजलूम बनी हुई है, यतीम है ना, क्योंकि तो अब मैं मजलूम वाली एज से निकल चुकी हूँ। मजलूम की एज से निकल चुकी है, बिल्कुल सही, वेरी गुड। अच्छा, ये जालिम आप ऐसे देखने में नहीं, नहीं। किरदार में क्या हो जाता है आपको कैरेक्टर में? देखें, यही तो फिर आर्टिस्ट है, ये तो मुझे अप्रिशिएट करें कि भाई आप वो लगती हैं जो आप नहीं हैं। यही तो एक्टिंग है और यही तो हमारा काम है, ठीक है। तो अच्छा, अब क्या है कि यू नो आई एम ऑन दैट फेज राइट नाउ दैट आई वॉन्ट टू गिव चैलेंज टू माई सेल्फ एज एन एक्टर, ठीक है। तो जब कोई भी चीज़ मैं चूज करती हूँ एज एन एक्टर, तो मेरी कोशिश होती है कि दैट गिव्स मी सम स्ट्राइक, सम एक्साइटमेंट कि मैं क्या करने जा रही हूँ। तो ये क्या है, मैं मेरे ख्याल अपने व्यूअर्स को उसका एक छोटा सा प्रोमो दिखा दूँ ताकि आपको अंदाजा हो कि क्या होने जा रहा है। ये तीन प्रूफ जिंदगी है, इसमें कैसे मैनेज करती है अभी सारा टाइम मैनेजमेंट, अम्मा, बीवी, बहू एंड देन बाकी सब कुछ? आई थिंक फॉर मी दैट्स अनदर टास्क, एंड अगेन मैं ये बोलूँगी कि That's a layer of your life. Like, you know, आप अपनी लाइफ को कैसे बैलेंस करते हैं कि हर लेयर में आप अपने आप को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। That's how I do. मैनेज करना, चीज़ों को लेके चलना, क्योंकि प्रोफेशन में आप बहुत अच्छे हों और आप घर में नहीं मैनेज कर पाते तो आप ज़ीरो हैं, आप अचीवर नहीं हैं। तो यू नीड टू कीप अ बैलेंस, ठीक, कोई भी चीज़ करें और साथ में आप अपना घर, कोई भी आप यू नो from any walk of life you are, but still you are taking care of everything at same time very well. सिर्फ ये स्मूदी पीने से एक दफ़ा दिन में आपका वजन कम हो जाएगा? देखिए, इसके साथ डाइट की जहाँ बात होती है, शफल हो रहे हैं हमारे क्वेश्चन में, तो मुझे वहाँ जाना पड़ता है। देखिए, ये बस बैलेंस यू नो। अच्छा, तो जहाँ वेट लॉस की बात हो रही थी, ये जो मैंने स्मूदी इंट्रोड्यूस कराई है, जो बताई है आपको, इट्स वेरी गुड, इट्स गुड फॉर स्किन, इट्स गुड फॉर हेयर, इट्स गुड फॉर योर हार्ट एंड इट्स गुड फॉर योर स्टेमिना। अगर आप नो मैटर कि आप बहुत एक्सरसाइज नहीं करते, सिर्फ मॉर्निंग वॉक करते हैं, जॉग करते हैं, आप कम से कम आधा घंटा 30 to 35 मिनट फास्ट वॉक करें एवरी डे और 6 days a week, एक दिन आपने नहीं करना, 6 दिन 30 मिनट सिर्फ वॉक करें, 6 दिन 30 मिनट एवरी डे, यानी कि कंटिन्यूसली नहीं, मतलब ज्यादा मैं एक्सटेंड पे नहीं जा रही, बट यू नो आई सेड के आप नहीं करते तो आप करें तो सही, ठीक है, यू नो वॉक इज द बेस्ट एक्सरसाइज, ठीक है। अच्छा, उसके साथ जैसे ये स्मूदी आप कैसे यूज कर सकते हैं, पहली बात एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, जो फूड होता है ना, इट्स अ साइंस। ऐसे मैं एकदम से आपको ट्रिक नहीं बता सकती कि मंत्र पढ़ें, जंतर मंत्र और ये पत्ते हो गए, ऐसा नहीं हो सकता, इट्स नॉट पॉसिबल। आपको उससे यू हैव टू गो थ्रू विद द प्रोसेस, तो वो उसके लिए प्रोसेस के लिए समझना बहुत जरूरी है। आई कैनॉट टेल इन अ चाय कॉफी कितनी दिन में, 2 पी लें चाय, हाँ 2 कॉफी पी सकते हैं, चाय पी लें, जो कॉफी पीना चाहते हैं कॉफी पी लें, शुगर अवॉइड करें। और मैं जो फॉलो करती हूँ, मैं कोई टिपिकल डाइट फॉलो नहीं करती। रोटी चपाती खाती हैं? नो, वही मैं आपको बताती हूँ, आपने अपनी डाइट को, मैं पराठा खाती हूँ, एक्सक्यूज मी, यस मैं पराठा खाती हूँ और फिर भी वेट लूज कर सकती हूँ, लेकिन मैं जब मैं हेल्दी थी, जब मुझे लोग कहते थे आप स्क्रीन में बहुत हैवी आती हैं, वैसे तो नहीं है, मैं कहती थी नहीं मैं वैसे भी हूँ थोड़ी सी। तो अब मुझे लोग कहते हैं इतना कमजोर कर लिया है, तो लोग तो कभी भी खुश नहीं होते, खैर एनीवेज किसी भी चीज से आपको, मगर पराठा खा के वजन कम करने पहली दफा सुना। उस वक्त मैं बहुत डाइट करती थी, मुझे क्योंकि पता नहीं था। अच्छा, तो मैं इसलिए आपको एक चीज बार बार कह रही हूँ कि अवेयरनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट, अवेयरनेस इज अ की। अब सारी खातिन पराठे खाना शुरू कर देंगी। हाँ, पराठा खाएं, लेकिन साइंस आपको बोला है, फूड इज अ साइंस, खाने से पतला करेंगे और खाने से ही मोटा होंगे, ठीक है, ये मैं बताना चाह रही हूँ, व्हाई आई एम सेइंग साइंस, फूड इज अ साइंस, बिकॉज फूड इज समथिंग, आपको खाने से वेट लूज होगा और ना खाने से, जैसे आप सोच रहे हैं उसी को
डिफरेंट तरीके से खाने, जैसे कहते हैं प्याज को रात को ना खाएं सुबह खाएं, क्यों कहते हैं? बिकॉज इसमें मिथ है, एक लॉजिक है, साइंस है. कुछ चीज़ें हैं, कुछ खाने उसकी टाइमिंग्स होती हैं. और वेट लूज की मैं सिर्फ आपको थोड़ी थोड़ी टिप्स जो है वो बता दूँ. इसको ठीक करेंगे उसके बाद आप अपनी, आपने भूखा नहीं रहना, आपने अपने आप ऐसे करते हैं ना ताकि खवातीन को समझ आ सके. नाश्ता सुबह क्या होना चाहिए? नहीं, मैं पहले रूटीन से आऊंगी. चलो, मैं कह रही हूँ कि रूटीन आप औरतें अपनी ठीक करें. अगर आप ये ना सोचें, ये जो हम एक्ट्रेस जो पतली हैं तो ये तो कुछ नहीं करती और बैठी रहती होंगी और फिर इनके वेट पता नहीं, ये कोई सर्जरी कराती हैं या कोई इंजेक्शन लगवाती हैं तो पतली हो जाती हैं और फिर आके बोलती हैं कि हम तो बड़ी एक्सरसाइज करती हैं, सिर्फ फ़ोटो खिंचवाती हैं. ऐसा नहीं है. ऐसा शायद कोई एक्सेप्शनल केस हो, आई डोंट नो. बहुत सारे लोगों में है वैसे. है, होता है. वो मुझे भी जलन होती है. बहुत सारे लोगों में होता है कि आप इंजेक्शन लगवाते हैं और आप पतले हो जाते हैं. वो मुझे क्योंकि फिर इतनी मेहनत बना क्यों करें? लेकिन नहीं, लेकिन मैं आपको कहूँ, मेहनत जो होती है ना वो लास्ट करती है. वो आपको सिर्फ आपका बॉडी नहीं शेप अप करती, आपकी लाइफ शेप अप करती है. ठीक है, तो आप कह रही थी नाश्ते में क्या लेना चाहिए. एवरीडे सेम नाश्ता नहीं होता, ये एवरीडे एक चीज. लेकिन मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ, नाश्ते में पराठा होगा? नहीं, पराठा नहीं होगा. पराठा खा सकते हैं, मगर जैसे आपने बोला कि मतलब आप रोटी नहीं खा सकते, चावल नहीं खा सकते, मैंने कहा कि खा सकते हैं. ठीक है, मगर कब कब खाना है वो इम्पोर्टेंट है. ठीक है, दैट्स व्हाट आई यू नो ट्राई टू मेक यू अंडरस्टैंड कि ये इस तरह से यूज करें. आपने अपनी डेली रूटीन में सबसे पहले अपनी नींद का ख्याल करना है. नींद बहुत इम्पोर्टेंट है वेट लूज करने में. ठीक है, आपकी 8 घंटे की नींद बहुत ज़रूरी है अगर आप वेट लूज करना चाहते हैं. उसके बाद आप जो नाश्ता करती हैं, जैसे आप अपने घर की रूटीन, आपकी क्या रूटीन है? कुछ लोगों की पराठा होती है, आप पराठा छोड़ दें. ठीक है, पराठा कभी कभी खाना है, ये नहीं कि आप डेली नहीं खा सकते. ठीक है, तो जैसे मैं संडे को खाती हूँ पराठा, एवरी संडे मैं पराठा खाती हूँ और मैं अपनी इंस्टाग्राम पर स्टोरी भी शेयर करती हूँ कि मैं खा रही हूँ. मतलब यू नो समटाइम कि ऐसा नहीं है, लोग समझते हैं कि पता नहीं, बिल्कुल भूखा रहने से आप अपने बाल, अपनी स्किन खराब कर देंगे. ठीक है, अपनी हेल्थ खराब कर देंगे. इवेंचुअली आप यू विल एंड अप विद वीकनेस, आपको वीकनेस होगी. लेकिन आपने नाश्ता क्या करना है? अगर आप फ्राइड एग खाते हैं तो बॉयल एग कर लें, स्क्रैम्बल एग कर लें. पे लिखती रहूं, 2 अंडे आप बिल्कुल खा सकते हैं. मल्टीग्रेन ब्रेड यूज करें, मल्टीग्रेन ब्रेड यूज करें. उसको क्या कहेंगे, जिसमें सारी वाली रोटी दालें और वो होते हैं, उसमें ग्रेन्स होते हैं, जिसमें सब कुछ थोड़ा थोड़ा, जैसे इवन फ्लैक्स सीड भी होते हैं. फ्लैक्स सीड भी आजकल बहुत अच्छी अच्छी ब्रेड वैसे भी मिल जाती हैं. लेकिन जो लोग ब्रेड ना ले सके वो फिर रोटी खा ले, रोटी खा सकते हैं आप. बिल्कुल, ओट की रोटी खा सकते हैं, उसकी जो की रोटी खा सकते हैं. ठीक है, लेकिन एक स्मॉल मल्टी ग्रेन ब्रेड के साथ क्या खाना है? एक तो हाँ, बॉइल एग, 2 अंडे आप विद योक ले सकते हैं. और आप कोकोनट ऑयल थोड़ा सा यूज़ करें, थोड़ा नॉन स्टिक पैन में यूज़ करें. आप फ्राई भी कर सकते हैं स्टीम करके, मैं वैसे यूज़ करती हूँ, इसलिए मैं वो शेयर कर रही हूँ जो मैं यूज़ करती हूँ. ठीक है, तो वो आप स्टीम कैसे होते हैं? स्टीम मतलब आप नॉन स्टिक में डाल के हाँ ऊपर कुछ भी रख दें. ठीक है, तो वो थोड़ा स्टीम में बन जाते हैं. अच्छा, बिल्कुल ऐसे ही फ्राइड की तरह होते हैं, बट दैट स्टीम एक्चुअली. ठीक है, तो वो आप उसके साथ यूज़ कर लें. एक कप कॉफ़ी या चाय आप पीते हैं बोलें विदाउट शुगर, उसमें आप कोई भी आर्टिफिशियल शुगर डाल सकते हैं, हनी डाल सकते हैं, विच इज़ वेरी गुड. अपनी डाइट में आप अदरक, काली मिर्च और ये दालचीनी ज़रूर ऐड करें. ये कितनी कितनी कप कप कैसे? मतलब आपके खाने में, नहीं तो आप पाउडर बना के आप अंडे पर डाल के खा सकते हैं. नमक छोड़ दें, नमक कम से कम यूज़ करें. ठीक है, नमक मेजर कॉज है आपके वेट और आपका जो ब्लोटेड हो जाता है ना, कि हमको हमें लगता है कि ये कभी कभी होता है ना, कि आपको फील हो रहा है कि आप मोटे मोटे लग रहे हैं, आपको सूजन सूजन सी है, पफी सी है, वाटर रिटेंशन हो जाती है ना बिकॉज ऑफ सॉल्ट. और अदरक, दालचीनी और क्या तीसरी? काली मिर्च ज्यादा. काली मिर्च और इसका बेसिकली मैं ये चीज़ें इसलिए बता रही हूँ, ये मैं खुद यूज़ करती हूँ और मैं ये आपसे इसलिए शेयर कर रही हूँ कि आप वो जो सोचते हैं ना कि पता नहीं कौन सी महंगी दवाई होगी तो महंगा फूड होगा, आपका अपना जो भी कॉन्सिक्वेंसेज अपने हैं, अपना एक एनवायरनमेंट है जहाँ जो आपका खाने पीने का स्टाइल है उसी के अंदर से डाइट करें. ठीक है, ये नाश्ता हो गया. ये जो हमारी देसी चीज़ें हैं उसमें इतनी इतनी अफादियत है और उसमें इतनी बेनिफिट्स हैं कि अगर हमें पता हो तो हम ये जो बहुत सारी, मैं
ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं नहीं यूज करती बहुत सारी आर्टिफिशियल चीजें एंड आई एम वेरी देसी इवन देसी मॉम आल्सो ठीक है ओह देसी मॉम आई एम अ देसी मॉम पटाख वाली यस यस रियली मतलब वेरी स्ट्रिक्ट वाली क्योंकि मेरी अम्मी बहुत स्ट्रिक्ट थी ठीक है अच्छा दोपहर में खाने पे क्या चलेगा नहीं नहीं अभी नाश्ता कंप्लीट नहीं हुआ अभी नहीं हुआ यस अभी आप इसमें और चीजें यूज कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बोला कि ये जो स्मूदी है अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो विच इज वेरी गुड अगर आप नहीं भी करते लेकिन आप शुरू कर दें तो बहुत अच्छा है वॉक वगैरह तो ये स्मूदी आपने पहले पीनी है एक्सरसाइज से और आपको एनर्जी मिलेगी और अगर आपने वो नहीं पीनी तो फिर आप बाद में ये पी सकते हैं आप लंच पे आ जाएं हमारा नाश्ता हो गया आपको नाश्ता हो गया मैं तो उससे ज्यादा नाश्ता करती हूँ एक दिन में आप मल्टीग्रेन ब्रेड के साथ दो अंडे चाय कॉफी के साथ कुछ और भी कर लेती हैं हाँ वो क्या होता है एक ग्लास दूध लाजमी लेती हूँ ठीक है एक ग्लास दूध लो फैट या आप उसको छान लें ठीक है और जो उसमें मलाई नहीं होनी औरतों को दूध जरूर पीना चाहिए पीना चाहिए जो लोग दूध छोड़ देते हैं एक ग्लास दूध लाजमी पीना चाहिए आपकी जो कैल्शियम और बहुत सारी आप जो है ना अच्छा होता है अच्छा अब यहाँ पे क्या अच्छा आप इसके बाद आ जाएं अब लंच टाइम में इन बिटवीन अगर आपको लगता है कि आपको थोड़ी सी भूख लग रही है लंच से पहले तो आप एक एप्पल या बनाना या कुछ तरह का फ्रूट कोई भी एक पीस ऑफ फ्रूट आप कोई भी सीजनल फ्रूट है वो आप यूज करते हैं लेकिन क्वांटिटी वाइज इवन अंगूर भी खा सकते हैं हालांकि उसमें शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है लोग बिल्कुल छोड़ देते हैं इतने फ़ायदेमंद है अंगूर उसमें इतनी अफादियत है यू नो आप नेट पे पढ़ सकते हैं डिटेल से जिनों का हमारे पास क्योंकि टाइम कम है तो उसमें इतनी चीज़ें नहीं जाती बट कोई भी फ्रूट आप अपनी डाइट में रखें लंच के बाद क्या होगा? लंच आ जाएं आप बहुत सारा सैलड कर लें चिकन उसमें डाल लें उसमें आप लोबिया थोड़ा सा वाइट वाला डाल लें रेड बीन्स भी डाल सकते हैं बट थोड़े से ठीक है वो डाल लें अगर वो नहीं डालें तो चिकन पीस होते हैं चने जो होते हैं बॉयल करके वो डाल लें चिकन डाल लें सैलड बहुत सारा वो कर लें और कोई भी घर में आप ड्रेसिंग जो ऑलिव ऑयल से बना लेते हैं या बिल्कुल जो माइल्ड वाली होती है विनेगर के साथ विनेगर की रोटी नहीं कोई चावल नहीं नहीं रोटी चावल नहीं है रोटी चावल कितना अरसे तक रोटी चावल नहीं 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 फॉर सिक्स डेज फॉर फाइव टू सिक्स डेज आप रोटी आप ब्राउन ब्रेड जो खा रहे हैं अच्छा वो भी तो वही आ रहा है ना सर एक रोटी क्रेविंग होती है जिन लोगों कुछ अचीव करने के लिए कुछ तो छोड़ना पड़ेगा ना आप अपनी कंडीशन में समस्या तो नहीं होगा ना अभी बता दें सना को अगर कोई मसला अगर किसी को कोई मसला है तो देखिए बात यह है कि फिर आपकी अपनी चॉइस है आपको जो रिजल्ट चाहिए उसके हिसाब से आपको अपनी डाइट चेंज करनी ठीक पड़ती है ये हमारा लंच हो गया अब क्या उसके बाद होगा उसके बाद जो इन द मीन वाइल आप एक कॉफी भी पी सकते हैं और कोई भी हाई फाइबर और डाइजेस्टिव टाइप के बिस्किट बड़े आराम से मिल जाते हैं चार बिस्किट आप खा सकते हैं इतना बड़ा इशू नहीं चार बिस्किट बोल रही हूँ ठीक डिनर में क्या होगा बट मोस्टली ट्राई टू फाइंड शुगर फ्री वाले मतलब वो वाले नहीं जिसमें बहुत सारा ऑयल शॉयल हो डाइजेस्टिव मिल जाते हैं डाइट के बिस्किट ना वो आप एक कॉफी या टी के साथ ले सकते हैं इन द मीनवाइल एंड देन आपका जो डिनर है वो आपने अगेन वही आ जाएगा उसमें भी रोटी चावल नहीं है आपने कोई भी फिश ले लें या आप चिकन ले लें स्टीम वाला ले लें जो या जैसे कोई भी आपको बारबेक्यू ले लें ठीक है उसके साथ सैलड ले लें और इन द मीन वाइल इससे पहले हो सकती है यार अच्छा इससे पहले लंच में जैसे आपने वो एक टमाटर भी खाना है जरूरी है छिलके के बगैर छिलका नहीं खाना उसका और उसमें से सीड निकाल लेने यस छिलका भी उतार देना और सीड्स भी निकाल देने हाँ और आपने एक टमाटर अपनी लंच में खाली टमाटर काट के खा लेना है उससे क्या होगा एक तो आपके ब्लड फ्लो अच्छी होगी दूसरा आपको क्रैम्स नहीं पड़ेंगे जो अक्सर एक्सरसाइज से आपकी थकन हो जाती है वो नहीं होगी एंड द थर्ड दैट विल कंट्रोल योर एपिटाइट आपको भूख नहीं लगाएगा बहुत ठीक पानी आपने एक लीटर लाजमी पीना है थ्रू आउट ये कितने गौर से सुन रहे हैं और ये मैं आपको बता रही हूँ मेरा एक्सपीरियंस है जो मैं यूज़ कर रही हूँ मैं वो बता रही हूँ ये इसलिए मैं याद करके मतलब मैंने कहीं से नहीं लिया क्योंकि ये मैं करती हूँ इसे मैं अपनी रूटीन के हिसाब से आप लोगों को बता रही हूँ सना डिनर के साथ भी कोई ऐसी टिप है बहुत जल्दी फरा एक ये अंतर मंतर नहीं हो सकता ये अंतर मंतर ही हो रहा है ना अब डिनर पे हम आ गए हैं अच्छा डिनर में कुछ मजीद टिप है टमाटर जैसी फिश में जो है ना सैल्मन फिश जरूर यूज करें मतलब और कर लें एक दिन आपने जो मैंने बोला है वो खा लें लंच में आप सैल्मन फिश का सैंडविच बना लें 3200 रुपए की महल है पाव है छोड़ दें कुछ और कर लें लेकिन ऑप्शन जरूर रखें ठीक है आपके अपने से ऊपर तो नहीं आप कपड़े लेने जाते हैं
दस हजार का सूट ले लेते हैं, अपनी डाइट के ऊपर नहीं खर्च कर सकते. सही कह रही हूँ. ठीक है, तो जब हम रेस्टोरेंट भी जाते हैं, 4,000 का 5,000 का नॉर्मल से रेस्टोरेंट में बिल बन जाता है, तो आप वो हेल्दी फूड की रूटीन बनाएं, अगर उस पर अपने पे स्पेंड करेंगे तो आपकी बॉडी विल स्पीक आउट लाउड. ठीक है, आप किस पता चलेगा कि वाकई आप एक अच्छी चीज यूज कर रहे हैं, वो नजर आएगी. बॉडी विल स्पीक आउट लाउड. क्या खूबसूरत कहा है. बॉडी विल स्पीक आउट लाउड. ओके, तो सैल्मन फिश चिकन वो खुद ही बताएगी कि देखो मैं मेरे पे खर्चा हुआ है, बजाय ये नहीं कि मैंने कोई 50,000 का ड्रेस पहना है और मैं अच्छी नहीं लग रही, तो क्या फायदा है ऐसे 50,000 की फिश खा ले. हाँ, वो ज्यादा फायदा नहीं, 50,000 की खाने की जरूरत नहीं है. बट एक मिसाल दे रही हूँ कि लोग कपड़े लेने जाएंगे तो कहेंगे नहीं मुझे नहीं पता, मुझे यही लेना है, यही पहनूंगी, मुझे नहीं उसने भी पहना था उसने. जब आप खुद को नहीं ठीक कर रहे, और मैंने यही आपको मिसाल दी है, अगर आप नॉर्मल सा कोई भी नॉर्मल डिसेंस. अब आपने इतना हमें मोटिवेट कर दिया सुना, डोंट वरी, हम सारा कुछ करेंगे. अच्छा, ये एवरी सिंगल थिंग, अगर आप अच्छे लग रहे हैं. इस वक्त भी दूध पीना, रात को भी? नहीं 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 नहीं, बस दैट्स इट. नहीं, अगर आप इसके बाद हम सो जाएं. हाँ, सो जाएं, बेहतर है सो जाएं. अब हम सो ही जाएं. हमने भूल जाए, सैल्मन फिश खा ली है, हमने चिकन खा लिया. नहीं नहीं, चिकन नहीं, सैल्मन फिश अल्टरनेट है, इट्स नॉट बोथ थिंग टुगेदर. नहीं, ओके, आप बोर भी तो हो जाते हैं ना. ठीक है, आप डाइट से बोर हो जाते हैं, और इसमें इन द मिडल ऑफ द टाइम, जैसे लंच और जो डिनर के बीच में टाइम होता है, आप नट्स भी खा सकते हैं. लेकिन वो आपने मिसाल सुनी, एक मुट्ठी ये बड़ी आपके लिए भी है फरह. हम पुरानी जो हमारी अम्मी नानियाँ हमारे, हम लोगों को बताते थे कि एक मुट्ठी खाना, इससे ज़्यादा नहीं खाना, वो आपको नुकसान नहीं देगा. ठीक है, वो वाली मेथ जो है वो बड़ी नट्स में क्या क्या नट्स में काजू भी ले सकते हैं आप, पिस्ता भी ले सकते हैं, बादाम भी ले सकते हैं, जो भी जैसे खुमानी बहुत अच्छी है, अखरोट ले सकते हैं. तो आप अगर देखेंगे तो दो दो दाने ही आएंगे वो. ठीक, मतलब उसकी क्वांटिटी इतनी बन जाएगी. ठीक, ऐसा नहीं होगा कि आपने इतने सारे काजू खा लिए, तो वो जो एक मुट्ठी कहते हैं ना, इस मुट्ठी में आज इतना आप खा सकते हैं, तो इतना आप डेली की डाइट में खा सकते हैं, मगर आपने रात को नहीं खाने. ओके सर, आप ब्रेक लेनी है, साइंस, सो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग टाइमिंग इज बी. ब्रेक भी ले लेना यहाँ इसी फ्लो में. जैसे टाइम की बहुत कदर होती है, और टाइम इज एवरीथिंग, टाइम इज मनी. यस, सो टेक अ ब्रेक, वी विल बी राइट बैक इन अ शॉर्ट व्हाइल. हार्ले डेविडसन, मेरी ख्वाहिश थी इसको नजदीक से देखना. मैंने एक शो किया बाइक के पास. बताती हूँ उसको चलाते कैसे हैं, अगर आपको बस टाइम हो तो. हाँ बिल्कुल. या नहीं, मैंने नहीं चलाना. हाँ, मैंने नहीं चलाना. मैं चलाऊंगी कभी. हाँ, आपने भी सामिया बैठना तो, और सिलानी भी तो मैं आपको सिखा सकती हूँ, कोई मसला नहीं. बहुत सारी लड़कियाँ अब मुझे रैंडमली मैसेज करती हैं, या जैसे मैंने आपको बताया फैन पेज. अब मैंने सोचा है कि एक अपने बेटे को लेके दूंगी और एक साथ खुद लूंगी, फिर चलाऊंगी. हाँ, क्योंकि ये अकेले चलाने में मजा अच्छा नहीं आता. जरूर ये बताएं कि देखिए, बहुत सारे लोगों के ज़ाहिर ज़हनों में, कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को मोटिवेट नहीं करता कि जाओ और बाइक चलाओ. बाइक चलाओ, सही है, जान निकल जाती है. दे आर स्केर्ड, ऑब्वियसली बीइंग अ मदर आई एम टू. लेकिन मैं एक चीज़ बताऊँगी कि जैसे आप पूछते हैं कि मैं करती हूँ तो हाउ आई कैन प्रिवेंट, उनको मैं कैसे रोक सकती हूँ, मगर पहली बात वो है अवेयरनेस. आप हर चीज़ को उसको समझ के चलाएं, इसको किस तरह चलाना है और इसकी क्या सेफ्टी गैजेट्स हैं, या सेफ्टी गैजेट्स इज रियली इम्पॉर्टेंट. यस, बिकॉज इसके नी गार्ड्स भी होते हैं, एंड देन व्हेन वी गो ऑन अ प्रॉपर राइड वी मेक श्योर कि हम वो नी गार्ड पहने, और आपके ग्लव्स होते हैं, देन यू नो एल्बो के. पाकिस्तान में बाइकर्स के ऐसे ऐसे गैंग्स हैं जिन्होंने मतलब चाइना बॉर्डर तक और उससे भी आगे तक जो है ये बाइक के ऊपर ट्रैवल किया हुआ है, बल्कि पूरे अक्रॉस पाकिस्तान, और वो करते हैं ट्रैवल, और वो एक बड़ा जबरदस्त होता है. आई विश मैं आपसे ये चलवा. बहुत सारी लड़कियां हैं जो चला रही हैं, लेकिन वो क्योंकि मेन स्ट्रीम में उस तरह से वो नहीं है, बट आई रियली अप्रिशिएट, और मैं खुद आई टेक मोटिवेशन फ्रॉम देम एंड आई गेट इंस्पायर्ड बाय दैट. मैं, मुझे तो वो लड़की भी बहुत अच्छी लगती है जो स्कूटी चला रही होती है. हाँ, हाँ. रोड के ऊपर मुझे उसको देख के बहुत अच्छा लगता है. मैं और किसी को रास्ता दूँ ना दूँ उसको जरूर दे देती हूँ, बिकॉज आई फील लाइक कि वो कितना स्ट्रगल कर रही है सोसाइटी में. सो वेलकम सामिया खान, कैसी हैं आप? शुक्र. आप आज आपके पास भी एक स्टार बैठी हुई है, और आपने हमें स्टार्स के बारे में भी बताना है. सनशाइन जी, शुरू करूं? अच्छा, ओके. अच्छा जी, ये हफ्ता है फरा जी 16 सितंबर से लेके 22 सितंबर तक का, और शुक्र है इस हफ्ते में
स्टार्स की पोजीशन बहुत अच्छी है, तो आप लोगों के लिए भी कम से कम अच्छी खबरें हैं। एरीज यानी बुर्ज हमल वाले जो लोग हैं 16 से लेके 22 सितंबर तक सारे दिन सेफ हैं। 18 और 19 की डेट्स में कहीं से पैसे आने की भी इंडिकेशन होती है, अगर कहीं से रिकवरी भी आनी है तो इस वक्त में कोशिश कीजिए, जॉब हाउस और हेल्थ हाउस अच्छा रहेगा। पिछले दो हफ्ते जो गुजरे हैं सितंबर के, बहुत सारे लोगों को पेट से रिलेटेड मसाइल रहे होंगे, क्योंकि एक सितारा जब फॉल करता है वो पेट के अमराज पैदा करता है। मैं भी शिकार हुई हूँ उसका, तो वो पेट से रिलेटेड मसाइल को पैदा कर देते हैं। तो वो जो है वो सितारा आज ठीक हो गया है और अब जो बीमार थे अब वो रिकवर करेंगे। इस वक्त एरीज आपका रिलेशनशिप हाउस भी अच्छा चलेगा। जो लोग नए रिश्तों में बंधने जा रहे हैं, शादी करने जा रहे हैं या नए कारोबारी अलायंसेस करने जा रहे हैं, दिस इज द बेस्ट टाइम। अब आपका करियर हाउस भी, बिजनेस हाउस भी आपका बहुत अच्छा चलेगा। कोई ओवरसीज ट्रिप आ सकता है। एरीज स्टूडेंट्स के लिए अच्छा टाइम है जिनके मुकदमात हैं। एरीज इस हफ्ते में माशाल्लाह हर तरफ से ब्लेस चल रहे हैं, तो आपको तो ये हफ्ता बहुत बहुत मुबारक हो। इस हफ्ते में एरीज हूँ सबसे अच्छी बात हर मंथ अपने स्टार चेंज कर रही हूं, जो अच्छा हो ना मैं वही हूँ। अच्छा जी, अगला सितारा टॉरस यानी कि बुध सौर, 16 और 17 वाला दिन थोड़ा सा जरा आपको मूड स्विंग्स देंगे या थोड़े सा आप अपसेट फील करेंगे, लेकिन 18 के बाद एक अच्छा सफर शुरू होगा। 20, 21, 22 की डेट्स में फाइनेंशियली कुछ बेहतरी की इंडिकेशन बन रही है। अंदरूनी मुल्क सफ़र करना पड़े तो सदका खैरात दे के ज़रूर कीजिएगा, या ससुराली रिश्तेदारियों में मुँह ज़रा बंद रखिएगा, ख़ानदानी भी और ससुराली भी। बच्चों वाली हाउस साइड में भी जो है वो सितारे ठीक जा रहे हैं, लव हाउस में भी, जॉब हाउस में भी, हेल्थ हाउस में भी, तो माशाल्लाह यहाँ पे चार फ्रंट्स आपके ठीक हैं। और जो है कोई ओवरसीज ट्रिप की इंडिकेशन होती है, अब स्टूडेंट्स के लिए भी टाइम यहाँ पे बेहतर हो चुका हुआ है। जो टॉरस स्टूडेंट्स हैं, अगला सितारा जेमिनी यानी कि बुर्ज जौसा, 16, 17, 18 और 19 के जो चार दिन हैं ये थोड़े से स्लो होंगे, मूड स्विंग्स या खामखा किसी पे एंगर गुस्सा, तो उसको ज़रा आपने कंट्रोल करना है, आपने इन सितारों का शिकार नहीं होना। 20 सितंबर से एक एनर्जेटिक वीक का फिर आपके स्टार्ट होगा। इस वक्त सितारे आपको सपोर्ट करेंगे फैमिली फ्रंट पे, लव हाउस में, बच्चों के हाउस में और जो है रिलेशनशिप के हाउस में, चाहे रिश्ता अज़्दवाज हो या आपकी कारोबारी शराकतदारी हो। फाइनेंशियली अब वो टाइम है कि 19 सितंबर जब गुजर जाएगी फिर आपने अपनी चीज़ों की सेलिंग बाइंग के लिए टाइम वहाँ से बेस्ट हो जाएगा और फाइनेंसेस में भी टाइम वहाँ पे बेहतर हो जाएगा 19 सितंबर के बाद। अगला सितारा आ गया कैंसर यानी कि बुर्ज सरतान वाले जो लोग हैं, 16 और 17 में जो भी रुका हुआ काम करना चाहते हैं कर लीजिए, क्योंकि फिर ये कि 18 से लेके 22 तक सितारा हो सकता है कि थोड़ा सा स्लो पोजीशन में चला जाए, तो लेकिन 18 और 19 में दुआएं ज़रूर मांगिएगा, क्योंकि मून टॉरस में जाने वाला है। ये वो दिन होते हैं जो मैं हमेशा कहती हूँ कि दुआएं कबूल भी होती हैं आप लोगों की, तो इस वक्त में अपनी ख्वाहिशात के लिए ज़रूर दुआएँ मांगिएगा। रिलेशनशिप हाउस में आपने बड़ी मार खाई होगी, जिनके ब्रेकअप्स हो गए हैं वो तो मूव ऑन कीजिए, और जिनके नहीं हुए समझे कि अब बचत हो जाएगी आप लोगों की, तो सितारा वहाँ पे आपको रेस्क्यू करेगा। इस वक्त जो है दफ्तरी मामला, ससुराली, ख़ानदानी, इन सारे फ्रंट्स पे सितारे की पोजीशन बिल्कुल ठीक है। जो लोग घर बदलना चाहते हैं या घर को रीडू करना चाहते हैं उसके लिए भी टाइम जो है वो यहाँ पर फेवरेबल है। ब्रेक या लू? नहीं नहीं। अच्छा, अगला सितारा लियो यानी कि बुर्ज असद वाले जो लोग हैं, 16, 17, 18 और 19 के जो दिन हैं ये आपके लिए जो है सपोर्टिव भी हैं करियर वाइज भी, और थोड़ा सा आप फील बेहतर भी करेंगे। 20, 21 और 22 ये तीन दिन थोड़ा सा मोहतात रहिएगा वाइल इंटरेक्शन विद द पीपल, कि कोई भी बात गलत फहमी या किसी के साथ, वो कहते हैं ना छोटी सी गलत फहमी कर देगी जुदा हमको, तो ऐसे कोई भी हालात ना पैदा होने दीजिएगा। स्पेशली ये गाना गाना पड़े, वेरी इंटेलिजेंट। अच्छा, फाइनेंशियली सितारे की बरकत नजर आ रही है, अखराजात भी उसी स्पीड से नजर आ रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं, पैसा खर्चने के लिए आ रहा है आपके पास। अंदरूनी मुल्क ट्रैवल भी आपके लिए बेहतर हालात लेके आ सकता है, और लव लाइफ और बच्चों की साइड से मामला भी बेहतर रहेंगे।
हेल्थ और जॉब 19 सितंबर के बाद वो भी कुछ आपको अब आपके लिए बेहतर होना शुरू हो जाएगा। अच्छा जी, अगला सितारा आ गया वर्गो यानी कि बुध सुंबला। अच्छा जी, 16 और 17 की जो तारीखें हैं, कोशिश कीजिए अगर बड़े खर्चे करने पड़ते हैं तो पेंडिंग कर दें ताकि आपको किसी किस्म का पछतावा या रिग्रेट ना हो। 18 से 22 तक फिर टाइम फिजिबल है, अगर खर्चा होगा भी तो आपको उस पर पछतावा नहीं होगा और करियर से रिलेटेड मामलात भी आसानी पैदा करेंगे। इस वक्त आप पहले की नस्बत बहुत कॉन्फिडेंट फील करेंगे, लेकिन पैनिक नहीं करना, आपने इरिटेट नहीं होना छोटी छोटी बातों को लेके। फाइनेंशियली आपके लिए सितारा आपको फैसिलिटेट कर रहा है कि अब आपका हाथ थोड़ा इजी रहेगा, इंशाल्लाह कुछ पैसे बचेंगे भी, और घर वाले अब आपके ताबून वहाँ से उनका मिलता हुआ नज़र आता है। घर का माहौल या घर का सुख इस हफ्ते शामिल हाल रहेगा। लव लाइफ और बच्चों के साइड मामलात भी 19 के बाद वहाँ पर बेहतरी शुरू हो जाएगी। ठीक है। लिब्रा यानी बुर्ज मीजान वाले जो लोग आपका क्या स्टार है ना? जेमिनी। जेमिनी, चुप करके सुनती नहीं अपना बोली। मैं सुन रही थी क्या कह रहे हैं। बड़ा जबरदस्त स्टार है भी ये तो, जो औरतें हैं ना माशाल्लाह बड़ी प्रैक्टिकल औरतें होती हैं। अच्छा, जेमिनी और मैंने सुना बड़ी जिंदा दिल भी होती है। जेमिनी लोग बड़े जिंदा दिल होते हैं, बड़े जेमिनी और लिब्रा दोनों, लेकिन जेमिनी औरत जो है ना वो कम अज कम मैं तो कहूंगी की वो इमोशनल फूल्स में हम इनको नहीं कह सकते, जैसे ये इमोशंस आई एम वेरी प्रैक्टिकल एक्चुअली, ये नहीं इमोशंस पे चलते। इवन बीइंग अ मदर आई एम नॉट इमोशनल मदर। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा जी, ब्रेक के टाइम है और ब्रेक के बाद हम आएंगे और कंटिन्यू करेंगे। आज हम मिल रहे हैं वेरी टैलेंटेड सारा फखर से, जो कि इस वक्त सामिया खान की बातें सुन रही हैं और सामिया खान हमें बता रही हैं सितारों का हाल के बारे में। मजे की बात है, मैं इनसे सुन रही हूँ। रियली? उनके स्टार के बारे में मैं बता रही हूँ कि मुझे भी थोड़ा बहुत स्टार्स का पता है, चीज राइट वट एवर लाइक उन्होंने भी बताया। तो हम अपने सितारों की हाल पूछ रहे थे, दोनों सितारों का हालचाल अच्छा है, उन्हें नॉलेज है जाहिर है। तो मुझे अच्छी बात लगी कि बल्कि आप खवातीन को भी एजुकेट करें कि घर के माहौल को भी ना दिल से ना प्ले करें। हाँ, औरत को दिमाग से चलने की बड़ी शदीद इमोशंस जो है ना, इमोशंस पे जरूर हम बात करेंगे। एवरीवन इज इमोशनल और इमोशंस आर नेचुरल। हमारा गुस्सा करना, हमारा जेलस होना, इट्स ऑल नेचुरल। मगर ये है ह्यूमन कि आपने अपनी लाइफ इमोशनली नहीं लेके चलनी। आइदर योर मदर, आइदर योर डॉटर इन लॉ, आप बहू हैं, सास हैं, माँ हैं, बेटी हैं, इमोशंस हैं सबके साथ हैं, मेरे साथ भी हैं। जैसे मैंने आपको बताया यू नो, जो लड़कियां सवाल करती हैं आप गोन थ्रू विद दिस फेस, लेकिन बस इंसान को इतना प्रैक्टिकल होना चाहिए कि कभी कभी आपका जो गलत इमोशन होता है ना वो आपकी लाइफ को, आपके उस मोमेंट को रून क्या करती है। जब गुस्सा आया होता है तो उस गुस्से को कहाँ कहाँ उड़ाती है। ट्राई टू मैनेज दैट सिचुएशन। देखें, अब आपके पास तो है ना ये हार्ली, आप लेके निकल जाती होंगी। नहीं नहीं, ये देखें ना, यही चीजें हैं कि मैं जब पैशन की बात करती हूँ, मैं कहती हूँ ये पैशन जरूर हर लड़की को, कोई भी पैशन होता है उसको फॉलो करना चाहिए उसकी ड्रीम। कई दफ़ा ऐसा होता है कि जब लड़की की शादी हो जाती है तो उसको कहा जाता है अब क्या करना है, तुम्हारी शादी हो गई है, उसके बाद क्या होता है, तुम्हारा बच्चा हो गया, अब क्या करना है, ये कोई उम्र है पहनने की, ये कोई उम्र है खाने की, ये कोई उम्र है करने की, ये सब चीज़ें उसको जीते जी डेड कर देते हैं। आप एक ज़ॉम्बी की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं। नहीं, वो मेरे हस्बैंड लाइक नहीं करते, वो कहते हैं ऐसे बैठा करो। नहीं, ये मैं ये नहीं कहती वो बुरा कहते हैं, वैसा करें आप, अपने हस्बैंड की बात सुने, रिस्पेक्ट करें, ऑफ कोर्स करें, क्यों आप उनसे लव करते हैं, वो आपकी जिंदगी है, आपकी जिंदगी का हिस्सा है, लेकिन यूज योर ओन माइंड आल्सो। ये लेकिन है ना, हाँ, और जिस तरह से लेकिन है ना, क्योंकि मेरे मैं इसलिए कहती हूँ कि पहले मैं भी, खैर आई एम स्टिल लर्निंग, लेकिन मैं मेरा ख्याल है आप फखर को कहती होंगी फखर आई लव यू, लेकिन आई लव यू बट डोंट टेक मी फॉर ग्रांटेड। सही कहा ना, I love you does not mean कि you take me for granted. और जब भी वो अब अगर फखर को भी आदत होगी ना तो इंतजार करते होंगे कि अब लेकिन के बाद जो बात आनी है ना असल बात है। असल बात है। सब पहली वाली बात है। Need to be practical for your life. Start from और attitude जो होता है ना बड़ा important होता है। और जैसे उन्होंने कहा ना, ये जो जो सितारों में चीजें बताई जाती है ना, ये नहीं करना और वो नहीं करना,
इट डज नॉट मीन, इट मीन्स कि आपको समझना है कि क्या नहीं करना. ऐसा नहीं कि घर को में ताला लगा के बैठ जाए. अपना एटीट्यूड पे कंट्रोल करें. सही, ठीक है. क्योंकि कई दफा चीजें तो आप नहीं कंट्रोल कर सकते, लेकिन उस पर रिएक्शन कंट्रोल कर सकते. एग्जैक्टली, ब्यूटीफुल भाई. सना जो है ना, हमें सरप्राइज करने का सिलसिला जारी रखे हुए है ना. अच्छा, अब अगले यानी बुर्ज मिजान वाले जो लोग हैं, थोड़े से लिब्रा, अभी आपका थोड़ा सा टाइम बाकी है. इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप जल्दी ही एक बड़े मुकम्मल मज़ेदार टाइम में एंटर होने वाले हैं, लेकिन इस वक्त दिमाग का पैनिक, इरिटेशन, सड़क के ऊपर गाड़ी चलाते हुए बहुत ध्यान से, बाइक चलानी हो तो ध्यान से, हेलमेट पहन के, हेलमेट पहन के, सारे सेफ गार्ड्स यूज करके. अच्छा जी, जो है जो सबसे अच्छी चीज है कि जो लोग शहर बदलना चाहते हैं, दिस इज द बेस्ट टाइम. आसानियां होंगी, जो मनपसंद पोस्टिंग चाहते हैं उनके लिए आसान टाइम है. और ये वाला हफ्ता 16 सितंबर से लेके 22 तक सारी डेट्स ठीक है, सिवाय 18 और 19 के. लेकिन ये कुछ कंस्ट्रक्टिव खर्चा होगा जो कि आपको को अपसेट नहीं करेगा. सिर्फ आपने दिमाग का तनाव मैनेज करना है अपनी पॉजिटिविटी से लिब्रा. और लिब्रा बहुत ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, ये तो हम सब जानते हैं. सॉरी टू इंटरप्ट, स्ट्रेस मैनेजमेंट पे भी हमने आपसे बात करनी है. हमने खवातीन को बताना है कि स्ट्रेस कैसे मैनेज करना है. लेकिन सामे जी, स्कॉर्पियो यानी कि बुर्ज अक्रब वाले जो लोग हैं, इस वक्त ये वाला हफ्ता 16-17 हेल्थ या रेस्टलेस या नींद की कमी, थोड़ा सा या वर्कलोड मैनेज करना पड़ेगा. 18 से शुरू होने वाला हफ्ता ज्यादा सपोर्टिव होगा. 20-21-22 में कोई फाइनेंशियल मसले को रिजॉल्व आपके होना चाहिए. ख्वाहिशात पूरी करने के लिए कोशिश में लगे रहिए. इस वक्त मेंटली पॉजिटिव सितारे आपको बहुत करेंगे और जो वो कोशिश है वो आपकी बाय दी नवंबर इंशाल्लाह या दिसंबर आपकी चीज़ें बहुत सारी जो है वो पॉजिटिव होंगी. फाइनेंसिस के लिए कोशिश करती रही क्योंकि उसमें सितारा जो है बहुत आपके लिए सपोर्टिव होने जा रहा है. अगला सितारा आ गया सेजिटेरियस यानी कि बुर्ज कॉस वाले जो लोग हैं, आप भी इस वक्त दी बेस्ट टाइम में है. करियर वाइज जो लोग शादी करना चाहते हैं उनके लिए भी, जो मनपसंद शादी करना चाहते हैं, मतलब आपके लिए इस वक्त सितारा बेइंतहा सपोर्टिव हुआ हुआ है. दोस्तियां काम आएंगी, करियर में अल्लाह ताला आपको कोई अपॉर्चुनिटीज देंगे. और हफ्ते की जो डेट्स हैं, सिवाय 18 और 19 की दो डेट्स को छोड़ के बाकी सब डेट्स ठीक है. 16-17 भी, 20-21-22 भी, तो 18 और 19 में अपनी सेहत का ज़रूर ख्याल रखिएगा. कमर का दर्द या नींद का प्रॉब्लम, इन चीज़ों को. और अब आप लोग अपने सरस्वती के आखिरी हिस्से में आ गए हैं सेजिटेरियंस, जहाँ से फाइनेंशियल चीज़ों पे भी आपकी कमांड बढ़नी शुरू हो जाएगी. कैप्रिकॉर्न यानी कि बुर्ज जदी, इस वक्त जो है आपने काटा है कैप्रिकॉर्न, सैल्यूट है आपको कि अगर आप अब तक माशाल्लाह आपने गिव अप नहीं किया तो अब वो टाइम शुरू हो जाएगा जहाँ से आपको रिवॉर्ड आपकी लगेगा कि मेरी जो दुआएं मांगी थी अब वो पूरी होने का वक्त शुरू हो गया है. तो अब आप उस वक्त के बिल्कुल करीब पहुँच चुके हैं. हफ्ते की पोजीशन माशाल्लाह सारी ठीक है, सिवाय 20-21-22 की तीन डेट्स. अपनी हेल्थ का सदका दें, अपना काम और अपनी हेल्थ के लोड को मैनेज कीजिएगा. एक्वेरियस यानी कि बुर्ज दिलों वाले जो लोग हैं, आपकी हफ्ते की पोजीशन अल्हम्दुलिल्लाह सारी ठीक है. फैमिली फ्रंट पे भी, ट्रैवलिंग अगर कहीं दूसरे शहर काम करने के लिए जाना पड़ता है, लव लाइफ भी, बच्चों के मामला भी, लेकिन अपनी हेल्थ को फॉर ग्रांटेड नहीं लेंगे आप. और अपनी जॉब एरिया में अभी भी आपको अगर जेलिसीज हैं, कुछ इस किस्म की चीज़ें सफ़र करनी पड़ रही हैं, थोड़ा सा और आप विजिलेंट रहेंगे. फाइनेंशियल अखराजात का लोड मैनेज कीजिएगा क्योंकि ये आपको पैनिक में डाल सकता है. कोई बैरून मुल्क ट्रैवल आ सकता है, किसी स्टूडेंट का इम्तिहानी नतीजा अच्छा आ सकता है. और अब तक अगर कोई स्ट्रॉन्ग ख्वाहिश अल्लाह ने पूरी अब तक नहीं हुई जो मांग रहे हैं, तो अब वो किसी भी वक्त पूरी हो जाएगी, सिर्फ आपने उसकी कोशिश जारी रखनी है. आखिरी आसमानी सितारा पाइसिस यानी कि बुर्ज हूत. हफ्ते के तो दिन सारे ठीक हैं, 16 से लेके 22 सितंबर तक लव लाइफ में अभी भी दिल दुखने के इम्कानात मौजूद हैं. अगर दुख चुका है तो ज़रा उसकी मरहम पट्टी में भी थोड़ा सा टाइम और लग जाएगा. लेकिन जो लोग शादीशुदा हैं उनके सितारे ठीक जा रहे हैं. सिर्फ बहस से गुरेज कीजिएगा अपने रिलेशंस में. पैसों का करम होना चाहिए, करियर में भी करम होना चाहिए. जो फेम हासिल करना चाहते हैं, दोस्ती के मामला जो मैं आपको बहुत डराती रही हूँ पिछले पूरे 6 महीनों से, अब इस महीने से सितारा सेफ है. अब दोस्त जो बच गए हैं वो साथ चलेंगे.
हो सकता है पुराने भी वापस आ जाए. ये अंदाजों का इल्म, लेकिन जो है मैं हमेशा कहती हूँ गैब का इल्म नहीं है, ये सिर्फ आसमानी अंदाजे हैं. हिंट होते हैं, हिंट होते हैं. आपने समझना, नहीं नहीं ये सही होता है, इसमें कुछ गलत नहीं होता, लेकिन हम हमारा अल्फाजों को समझना जरूरी है. हम कई दफा लाइन किसी ने कुछ कही होती है, हम समझ कुछ रहे होते हैं. तो ये वो वाला केस है. अच्छा, स्ट्रेस मैनेजमेंट की बात कर रहे थे, है ना खवातीन? बहुत स्ट्रेस होता है, सास का, मियां का, बच्चों का, काम का. आजकल इतना ज्यादा है कि मैं कई दफा बहुत यंग बच्चियों से सुनती हूँ, उफ मैं बहुत स्ट्रेस में हूँ, मैं बहुत एंजाइटी हो रही है. ये हमें तो इस एज में पता भी नहीं होता था, पता भी नहीं ये क्या चीज होता है, ये एंजाइटी होती क्या है. एंड ऑनेस्टली स्टूडेंट, स्टूडेंट्स अब पता है, मैं भूलना चाहती हूँ. अच्छा, अब भूलना चाहती हूँ, अब पता है लेकिन भूलना चाहती हूँ. सो एनीवेज वो मैं ये सोचती हूँ कि क्यों होता है, बिकॉज आपकी जो थॉट प्रोसेस है वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है आपकी लाइफ के लिए. ठीक है, और थॉट प्रोसेस ये है कि देखिए हर तरह की इन्वायरमेंट में जब हम रहते हैं, कहीं नेगेटिव पॉजिटिव एनर्जीज हमारे अराउंड होती है, या सराउंडिंग ऑफ पीपल दैट डिपेंड्स ऑन जिस तरह के लोगों में हम रह रहे होते हैं, वो हम पे असरात हो रहे होते हैं बातों से, उनके काम से या जो भी एक्ट से. लेकिन इसका यह है कि आपको फर्स्ट यू नीड टू नो, जो मुझे ऐसा लगता है एज अ वुमन, कि आपको पहले अपना फिगर आउट करना है कि मैं क्या फील कर रही हूँ. यू नो यू नीड टू नो द फियर ऑफ दैट, कि मुझे दुख हो रहा है, कि मुझे गुस्सा आ रहा है, कि मुझे तकलीफ है. और इट्स नॉर्मल. कई दफा जो हमारे इर्द गिर्द के लोग होते हैं वो कहते हैं इसका तो दिमाग खराब हो गया, ये तो पागल हो गई है. प्लीज ऐसा कहना छोड़ें, ये एक इमोशनल छोड़ें लोगों को जो कहते हैं, आपने क्या करना, जो फैमिली मेंबर्स कहते हैं, मैं उनको कि अपने अपने फैमिली मेंबर्स को अक्सर मैंने नोट किया है, अपनी बहन को या वाइफ को या यू नो जो भी जिनको लगता है कि इस पर रोब झाड़ा जा सकता है तो उसको कहेंगे, और वो इस वजह से अपनी मेंटल हेल्थ नहीं डिस्कस करते अपने फैमिली मेंबर्स से. एम आई राइट? मोस्टली ऐसा होता है कि हम अपने मेंटल हेल्थ इसलिए डिस्कस नहीं करते कि हमें कोई ये ना कहे कॉम्प्लेक्सेस को, हाँ, कि करना क्या है. कई एक औरत को स्ट्रेस फील हो रहा है, उसके पास कोई नहीं है जिसे वो बात कर सके, उस मसले का कोई हल भी नहीं है. इनिशियल स्टेज में हाउ टू ओवरकम एंड हाउ टू डील विद दैट, दैट्स माय ओपिनियन. सराउंडेड विद पॉजिटिव पीपल. अगर आपकी फैमिली में आप समझते हैं कि जो बहुत नेगेटिव बातें करता है उसको अवॉइड करें, ट्राई टू अवॉइड दैट. और अगर आपको लगता है कि हमारी फैमिली में ऐसा कोई नहीं है जो पॉजिटिव बातें करें, फाइंड आउट यूट्यूब वीडियो, बहुत सारे पॉजिटिव रैकी के बहुत सारे आप उस पर लिखेंगे ना कि पॉजिटिव थॉट्स स्पीचेस या मास्टरी प्रोग्राम जो के लोग देते रहते हैं, उनके यूट्यूब पे बहुत सारे शोज पड़े हैं. मतलब अच्छी किताब पढ़ लें, किताब पढ़ लें, बिल्कुल पॉजिटिव की किताब है. मतलब डिपेंड ऑन कि आप क्या चीज चूज कर सकते हैं. मैं इजी एक्सेस की बात कर रही हूँ. छोटी सी बात ऐड करना चाहूंगी, तकदीर से लड़ाई बन, क्योंकि होता ये कि हर इंसान की कैपेसिटी है, और आपको उस कैपेसिटी के लिए हम लोगों ने क्या किया, सोशल मीडिया में जो सक्सेसफुल लोग हैं उनको आइडियलाइज करके हम शॉर्टकट में उन तक पहुंच गए. बिल्कुल, जो रॉन्ग स्टैंडर्ड लोगों ने बनाए हुए हैं, कि मिसाल के तौर पर इवन किसी को स्मार्ट पतला भी देखते हैं तो आप ये कहते हैं हाय इसने कैसे कर लिया, जरूर कुछ किया होगा. पहले नेगेटिव थॉट, स्मार्टनेस से मुझे याद आया, नेगेटिव थॉट पहले आती है. एक सवाल रह गया है बहुत इंपॉर्टेंट, वो मैं बाद में करती हूँ, पहले ब्रेक में आपसे पूछ लेती हूँ, मैं करूँ कि ना करूँ. आपने कहना हाँ ये क्या पूछ लिया. अच्छा, हाँ नहीं नहीं मेरा ऐसा कुछ नहीं होता. आप कुछ भी पूछें, इफ यू नो दैट रिलेटेड टू माय लाइफ आई विल डेफिनेटली वांट टू टॉक अबाउट. अगर वो किसी की पर्सनल लाइफ पे आई विल नॉट टॉक. नहीं नहीं नहीं, हाउ टू रिड्यूस थाइस. सना ने अपने पूरे बॉडी को बहुत अच्छी तरह से वो किया, बट स्पेशली जिन खातिन को ये लगता है थाइस, उनको आपने टिप देनी है. लेकिन पहले ब्रेक ले लेते हैं. खुश आमदीद, आज हम सना फखर से मिल रहे हैं अपनी हैवी बाइक के साथ. जी अच्छा, अगर सना कोई खूबसूरत लड़का वैसे खूबसूरत आई डोंट थिंक के चलो, लेकिन अगर लड़का बैठा हो ना तो बंदा बाइक की तरफ ध्यान होता है उसका, कि बाइक आप बैठी हुई है मजाल है बाइक की तरफ ध्यान जाए. काफी तो देखी जा रहा है. बात यह की ये आप मुझसे पूछें कि ये बाइक मेरे लिए क्या है, आई मीन हाउ पैशनेट आई एम. मुझे नहीं पता किसी का क्या पैशन होगा, ये मेरा पैशन है.
ठीक है, ये मेरा शौक है, जैसे किसी को ब्यूटीशियन बनने का शौक होता है. अच्छा, जब मैं बाइक चलाती हूँ तो मुझे भूल जाता है कि मैं कोई एक्ट्रेस हूँ. मुझे बस यही पता होता है कि ये वो जैसे आपका शौक है और आपको कोई चीज़ आपको इजाज़त मिल गई है, वो एडवेंचर आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं. अच्छा, अब मुझे बताएं थाइस, हाउ टू रिड्यूस वेट अराउंड थाइस, क्योंकि अगर आप बाइक चलाना चाहती है ना तो थाइस कम होने चाहिए, वरना गिर जाएंगी आप. मतलब बाइक से ज्यादा होगा तो गिर जाएंगे. अच्छा, लेकिन पता है ये सामने बैठे हुए मेरे ये बात भी नहीं करना चाहते कि थाइस की भी हमने बात नहीं करनी. हाँ, अच्छा, हमारे इतनी वो है ना. देखिए, बात ये कि थाइस आपकी जैसे बॉडी का हर पार्ट इम्पोर्टेंट होता है, ऐसे थाई भी आपकी बॉडी का हिस्सा है और इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. वैसे तो वॉक इज द बेस्ट एक्सरसाइज आप कर सकते हैं, उससे आपकी लेग्स की आप ओवरऑल बॉडी कम होगी. लेकिन क्योंकि कुछ लोगों का पोर्शन ये वाला हैवी होता है. वॉक या जॉग, आप दोनों में से क्या रिकमेंड करते हैं? पहले वॉक, पहले फास्ट वॉक, ब्रिस्क वॉक, ठीक है. और अगर इसकी एक्सरसाइज बोलेंगे तो जैसे आपके पास कोई बेंच या स्टूल घर में हो, मैं चले यहाँ से ताकि एंगल सही आए, ठीक है. मेक श्योर कि एंगल से आ रहा है ना, आपको सिर्फ बताना ये चाह रही हूँ, ठीक है, ध्यान से इस पे, ठीक है. ऐसा कोई भी टेबल, उस पर बैठना नहीं है, मैं सिर्फ आपको बता रही हूँ एक्सरसाइज, ठीक है. इसके आपने 20-23 सेट करने हैं, लेकिन पहले वार्म अप हो, फिर उसका फायदा ज्यादा होगा. जैसे आप वॉक करके आ गए और आपकी लेग्स बहुत ज्यादा हैं और आप डेली 5 days a week, 6 days a week करते हैं, ठीक है, बैठना नहीं है, ठीक है, सिर्फ टच 20 times. इट्स अ स्क्वाट, लेकिन यह कि आप क्योंकि इनिशियल उसमें होंगे तो आपको एक टेबल इसी चाहिए या चेयर कर लें. ये थोड़ी सी नीचे है, थोड़ी सी और जैसे कुर्सी होती है उस पर भी कर सकते हैं. इसमें ये कि आपके घुटने ज्यादा आगे निकलने चाहिए ना, 3 sets करने आपने, एंड दैट रियली इफेक्टिव, बिल्कुल सही, एंड इट विल वर्क आउट, सीरियसली यू ट्राई इट, एंड मुझे आप दुआ में याद रखिएगा. सोचेंगे ये एक्सरसाइज इतनी, ये सिर्फ बहुत इजी दिखने में लग रही है, ये वाकई मुश्किल एक्सरसाइज है, ठीक है. अच्छा, और करो थोड़ा सा, अरे मैं करती हूँ. नहीं नहीं, ऐसे आई इंटेंसिटी चेक करना चाह रही हूँ. गुड. अच्छा, स्क्वाट्स का एक तरीका ये कि आप अपने हाथ क्यों रख के, और ये आपने बैक स्ट्रेट एंड देन आपने अपने नी जो है, हाँ ठीक है, आपने अपने नी को मैक्सिमम आगे स्ट्रेच कर. आई एम गुड एक्सरसाइज, आई एम श्योर, आई एम श्योर वो लगता है, इसलिए तो मैं कह रही थी आप बताएंगे तो उनको लगेगा ये तो शायद कर लेगी. और आपकी बहुत ज्यादा है, क्यों नहीं समझ रही आपकी ज्यादा है लोग आपको ना, पेट के लिए जो लोग पेट का कम करना चाहते हैं उसके लिए कुछ खास तौर पे मदर्स, माए जिन्हें लगता है यार बेली फैट नहीं जाता. पहले तो थोड़ा सा मुंह पे जिप, थोड़ी सी जिप भी चाहिए, क्योंकि जिप के बगैर कुछ नहीं है. क्योंकि कई दफा होता है कि पता नहीं पेट में तो कुछ भी नहीं खाती है मैं तो, जैसे स्नैक्स में लोग क्या कहते हैं, मैंने सिर्फ ये चिप्स का पैकेट ही खाया, कुछ भी सारा दिन से कुछ नहीं खाया. ये जो चिप्स है वो उसकी जो टॉक्सिन अंदर आपके हैं वो रिलीज नहीं होता, वो फैट वो होता है जो कि डाइल्यूट नहीं होता, जो कि बर्न नहीं होता. ठीक, कुछ चीज़ें ऐसी हैं ना, वही मैं बात आ जाती है समझने की. आप समझेंगे तो आपको आसान लगेंगी चीज़ें. ठीक है, अगर उसकी जगह आप कोई हेल्दी स्नैक ले लेते हैं, जैसे कॉर्न है, भुने हुए चने हैं, सिटा खा लेते हैं, कोई बात नहीं, इट्स नॉर्मल, चने हैं, लोबिया है, इस तरह से और बहुत सारी स्टीम वेजिटेबल हैं, या कोई भी आजकल तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं अवेलेबल हैं, आप उसको पीनट्स हैं, नट्स हैं, तो आप स्नैक ये चिप्स छोड़ें तो इससे यानी पेट का ताल्लुक खाने से बहुत ज्यादा है. ठीक है, और ऐसी चॉइस ऑफ फूड जरूरी है. ठीक है, और उसके साथ एक्सरसाइज कौन सी पेट की? हाँ. पेट की बहुत सारी एक्सरसाइज है, मैं यहाँ पे इस तरह से बहुत सारी एक्सरसाइज है, लेट के करनी पड़ेंगी, लेट के है, जैसे नी हाई नी है, दिस इज बेसिकली पेट की भी एक्सरसाइज है. ठीक है, ये नी हाई नी जो है, ठीक है, ये आपकी इसके, और फिर इसके बाद कुछ मैट की है एक्सरसाइजेस वो आप कर सकते, लॉट ऑफ एक्सरसाइज आपको बस करने वाले बने. और जिन लोगों को लगे कि उनका अपर बॉडी जरा हैवियर है तो वो क्या करें? ये ठीक सर्कल मोशन में 20 times दिस वे एंड 20 times दिस वे क्लॉकवाइज और 3 sets. ठीक, पहले आप आधा घंटा जो भी आप वॉक करते हैं, आप नहीं आप जिम जाते, डोंट यू डोंट नीड जिम. आपको कई दफा लोग कहते हैं कि यार मेरे पास तो वो मशीन नहीं है ना, इनके पास तो ये ऐसे है, मेरे पास तो है नहीं. आपके लिए खुद चाहिए बस, आप खुद बिलिंग हो, चीज़ें नहीं आपको पतला कर सकती, आप खुद होंगे पतला. आप मुझे कुछ ना दें, मैं एक्सरसाइज तब भी कर सकती हूँ, क्योंकि मैं ट्रेवल करती हूँ, आई एम अ मदर, समटाइम मैं किसी सर्कमस्टांस में रिलेटिव के यहाँ चली जाती हूँ, ठीक है, कई दफ़ा साहिवाल चली जाती हूँ, ठीक है, हमारे रिश्तेदार रहते हैं बहुत सारे,
तो वहाँ पे कोई हाई फाई जिम तो नहीं मुझे मिलता या समटाइम बहुत सारी और प्लेसेस हैं लाइक आउटडोर हिल साइड पे चली जाती हूँ वहाँ जिम नहीं होता एंड देन आई गो फॉर लॉन्ग वॉक जॉग मेरी जो भी शूट आई हो तो आपके अपने पर डिपेंड करता है कि आप कितने एक्टिव हैं अपने लिए और कितने सीरियस हैं बिल्कुल सही जबरदस्त तो बाइक से आए चलाएं फिर सना जो है ना वो चाह रही है सना ये मुझे वो बाइक ज्यादा अच्छा लगता है जिसमें पीछे बैठने की जगह होती है ये एक्सक्लूसिव बाइक है इसलिए मैं इसमें नहीं बैठ रही इसमें सिर्फ आप बैठ के फोटो खिंचवा सकती हैं लेकिन ब्यूटीफुल वंडरफुल टू हैव यू सना सिखाऊंगी तो आप चला सकती हैं ऑब्वियसली आपको अच्छा अगर आप मुझे चैलेंज दे रही है ना लेट्स टेक 6 मंथ्स के बाद बाइक में आपके साथ लाहौर में रोड पे चलाती हूं एक वीक अगर साइकिल चलानी आती है तो आपको 2-3 दिन में आ जाएगी अगर साइकिल आती चलानी और अगर साइकिल नहीं आती तो एक वीक एटलीस्ट आपको एक घंटा रोजाना देना है मुझे बिल्कुल सही मैंने आपको साइकिल नहीं चलाई लेकिन इसे मुझे वो गाना बड़ा अच्छा लगता है जानी बह जा साइकिल पे क्योंकि वो कोई और चला रहा होता है ना थैंक यू साम्या वंडरफुल टू हैव यू सना अमेजिंग आज आपने देखा कि सना जो है बाइक की सफाई भी बताऊं इसकी मेंटेनिंग क्या होती है नहीं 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 वो चूंकि वो खुद बखुद ही हो जाएगी बाय द वे इसकी मेंटेनिंग इतनी नहीं होती बिकॉज मैं इस पे अंडे ब्रेड नहीं लेती लेने जाती तो इसकी मेंटेनेंस इतनी नहीं है अच्छा इसको कवर करके रखती हैं आप जब ये बाइक होती है ना तो मुझे ज़हन में आता है कि जा मुन्ने अंडे ब्रेड लेके आ तो वो वाली फील आती है तो मैं बहुत बचपन से बाइक चला रही हूँ दैट टाइम सोशल मीडिया वॉज नॉट सो एक्टिव तो लोगों को नहीं पता बट मैं 11 साल की उम्र से चला रही हूँ ये अलग बात है कि अभी मैं सिर्फ 21 साल की हूँ और अभी बहुत सारे साल 21 साल की ही रहेंगे सना एंड वी विश कि ये डोंट मेक फन ऑफ इट दैट्स गुड नहीं आपकी एज वही है जो आप दिखते हैं सना बाकी एज इज जस्ट अ नंबर जो आप सोचते हैं अपना ख्याल रखिएगा हैव अ वंडरफुल लाइफ एंड अ वंडरफुल डे इंशाल्लाह मुलाकात होगी और हम जा रहे हैं राइड पर अल्लाह हाफिज